Welcome to the second episode of The Basics, an attempt to learn together, whether it's investment style, whether it's sectors, no jargons, pure, they'll say conversations, and experts who have been in the industry for last 10, 15, 20 years. First of all, thank you so much for giving so much of love to our first episode where we, tried to understand the, steel sector with Rakesh. And now again, it's my privilege that, Abhishek has, agreed to help us, in this episode. I think he doesn't need an introduction. I will invite him. Abhishek, thank you so much for, being the part of The Basics. I certainly am looking really, really forward to learn from you. Thanks, Surinder. Thank you very much for having me on this episode. So before we jump into pharmaceuticals, I really want to spend 2-3 minutes to understand about you, help our viewers to know a bit more about you. Yeah. So Virender, I come from a small town from Ranchi. My entire education was there. And after finishing my schooling, I did my engineering. Then I joined a pharma company called Ranbaxy at that point of time, which is now acquired by Sun. So I was with their M&A and business planning division for almost 3 years. And then I made a switch to equity markets. I got a chance to work with Fidelity on the buy side for a couple of years, and then went on to join Macquarie, where I was there for almost a decade. I used to cover the pharmaceutical sector. In the later part of my career with them, I was covering the Asia healthcare piece as the head of Healthcare Research Asia. In 2017, I quit and I decided to start something of my own. So currently we run a healthcare biased alternative investment fund. And so this is about me, for the last 3-4 years right now, I'm like you, trying to understand the nuances of the market from the buy side. Right, it's an honor. So you've been in the healthcare oblique pharma sector for nearly 20 years, right? Yeah, kind of, you could say. If you put together on the industry, sell side, buy side, and now on my own, if you put my experience, we'll be close to 18, 20 years. So, aapne sare cycles dekhe hue hain, right? Because last 20 saal ke cycles dekhe hue hain, jab mere khayal mein pharmaceutical industry kuch bhi hota nahi tha. Cycles to dekhe hain, but cycles ko samajhna bada mushkil ho jata hai. Cycle, jab you are deep into the cycle, you're like, achha, ye cycle tab chalu ho gaya tha. But you're right, I've had some experiences of the ups and downs of the sector, and I'll try to share what my experience has been and how I now look at the sector to some extent. So before I even jump to your presentation, Abhishek, if I may ask, what is the biggest learning in the pharma sector for you in the last, say, almost 20 years? My biggest learnings? Or learning? Okay, learning. See, as far as I cover the space, I think my biggest learning per se has been that this is not a sector. So you can approach the sector both from a trading perspective and from an investment perspective. Okay. There are several news flows around which, if you can build conviction, you can trade those news flows. But if you are not someone who is very happy trading the stocks, I think this is a sector where you'll have to take a very long-term view. Rather than having a top-down view, look at the stocks individually at what part of the life cycle of the evolution those companies are. And I think bottom-up work for individual stocks works the best in pharma, because every company will, have specific molecule research on, or possibly direction. And so I think in this sector, to some extent, if you want to pick winners across cycles, I think you'll have to go more bottom-up, where you identify individual companies, do a research on their pipeline, and sit with conviction. There could be shocks in this sector. एक स्टॉक आपने खरीद लिया जहां पे कोई एफडीए इशू आ गया, आपका 2 साल के लिए यू विल फील इट वेरी पेनफुल जब दुनिया में सब कुछ भाग रहा है और आप वहां अटके पड़े. बट अगर आप 5 साल का व्यू लेंगे तो वो 1 साल में आपको 5 साल का सीएजीआर रिटर्न दे देगा. लॉरेंस वाज अ गुड एग्जांपल राइट नाउ, राइट? 3-4 साल तक बैठे रहे और आप 1 साल का पैसा बना. बट इसका ये मतलब नहीं है कि जो आप 4 साल बैठे हुए थे उस समय योर थीसिस पर से वाज रॉन्ग. इट्स जस्ट द थीसिस वाज टेकिंग टाइम टू प्ले आउट. गॉट इट. सो इट्स लाइक मोर बॉटम अप and a bit long-term view, in this sector. I think these are the learnings, right?
Of course. Which is the company, Abhishek, which has surprised you in the last 20 years? If I may ask here, because you have been covering Asia as well, right? Any company which you think was the promoters, the arg in promoters, the way they have done, is there any company which has actually surprised you on the positive side, of course, you know? Positive side, I remember starting early part of my career when Biocon was looked at from a very different perspective. पहले 10 साल 2003 या 2002 के आसपास उसका आईपीओ हुआ था शायद, मतलब अर्ली 2000s में, 2005 के आसपास जब भी हुआ होगा, और पहले कुछ 5-7 साल ज्यादा पैसा बना नहीं उसे स्टॉक में. I remember. That was the time when sub biosimilars and as a promoter, I think she was talking about getting big in biologics, and there was too much of skepticism around it. And I came to realize that, you know, like when I was about to leave Macquarie at that point of time, there was an IPO going on in South Korea of a biologics firm, and in Macquarie we were involved in some fashion or the other, and I went about meeting investors around the world, you know, sophisticated, dedicated healthcare investors. It was around 2017 ka June ki aaspas ki baat hogi, and approval of the first biosimilar of Biocon was round the corner, and the amount of disbelief that the investor community had that biosimilars is not a game, or biologics is not a game which the Indians will be able to pick up on. It was mind-boggling. Yahan pe Celltrion ka valuation dekh rahe hain jo ki aasman ke multiples pe hai. To wahan ek thought process tha ki agar 5% bhi udhar ka investment yahan ghumega to ye pura ka pura stock hi re-rate ho jayega. So I was of the view that the way she stuck to her conviction despite the complete disbelief of the investor community around the world and delivered on the biosimilar side is commendable. Hats off to her. I still remember. I remember even Syngene ka IPO aaya tha, tabhi bahut bada disbelief tha ki Syngene ke IPO mein kya hoga, because Biocon mein paisa nahi bana tha. I think most of some of the investors take to, you know, have that always in mind ki yaar isme paisa to bana nahi, to isme paisa kaise banega aage jaake. But anyways, Abhishek, I'm sure I was reading your presentation, and you know, I really looking forward to learn. You know, please help into, you know, start the presentation, help us understand step by step. जैसे मैंने आपको बोला था कि आप please Hindi use कीजिए, English use कीजिए, इतना simple बना दीजिए कि मेरी मम्मी भी समझ जाए कि हम ये pharmaceutical sector होता क्या है. Well, I'll try my best, so I can share my screen, right? Please. Yeah. Just a second. So, Virendra, the way I have tried to structure this presentation right now is that I'll try to give you a brief history about the entire healthcare piece in the last 20 years, okay? And what I'm trying to use here is a BSE healthcare index. This index in 2001 had around 31 companies and currently has around 68 companies out there, okay? Agar aap dekhenge, aaj ki date mein, BSE healthcare index ka market cap close to around 12.3 lakh crores hai, theek hai? And way back in CY01, it was around 30 crore, somewhere in that range. To 20 saal mein, it's almost like 20 year CAGR of almost 20% pe compound kiya hai space, theek hai? Aur isme disappointments rahi hai cycle. To agar aap CY06 ya 09 ka phase dekhenge, that was a time when the sector did nothing, almost wahi pe atka raha, somewhere around 1 lakh 1 lakh 20, and then ek phase aaya jahan 5 time ho gaya 5 saal, fir 5 saal ka phase aaya jahan pe kuch bhi nahi hua hai, aur abhi early signs of revival dikhna chalu hua hai. So I think this is to sum the story, it's a sector with around 12.3 lakh crores of market cap today, has had its pockets of underperformance, but over the long term has created significant value for the shareholders in a 20 year span or a 15 year span or a 10 year span, jo bhi dekho gaya. This is very interesting science, very very interesting, you know? Next, agar aap ye dekhoge ki does the healthcare gets its fair share in the indices, okay? And this keeps on changing, you know, if you see FY
705 का टाइम का जब 1-2% था, FY09 में 4% गया, फिर गिर के 2.5% आ गया. At peak, somewhere around FY15, it was around 9% share of the Nifty index. And when it underperformed in FY19, it went all the way down to 2.4%. Wow. Okay. Aaj khich ke around 3.7% hua hai after Divi's Labs also has now got it into the Nifty index. Okay. So around 4 constituents hai. But if you look at healthcare per se for other major indices in the world, kisi mein bhi double digits se niche nahi. 13.5% S&P mein, 12% 14% hai. So I still think that as a sector, given the dominance and prominence this sector has, and it's one of the like global industries where Indians have made the country proud, still does not have the kind of reflection in the indices that it merits. Just to put things in perspective, ye jo 2.5 lakh crore ka market cap hai healthcare stocks ka, 68 stocks ka, uska total revenue aaj ki date mein kuch 2.4 lakh crore ke aaspaas hai FY20 mein. ठीक है, फॉर ऑल द कंपनीज पुट टुगेदर, ये 12.5 लाख करोड़ में से 11 लाख करोड़ फार्मा का मार्केट कैप है, 1 लाख करोड़ के आसपास हॉस्पिटल्स है, एंड समवेयर अराउंड 40,000 करोड़ के आसपास डायग्नोस्टिक्स है. सो टुडे यू नो एंड वी कीप हॉस्पिटल्स एंड डायग्नोस्टिक्स फॉर डिस्कशन एट सम अदर टाइम बिकॉज़ इट्स अ डिफरेंट सब सेक्टर एज सच, वी विल फोकस ऑन फार्मा पर से. ओके, तो ये जो 11 लाख करोड़ के आसपास का जो फार्मा कॉन्ट्रीब्यूशन है, दिस इज फ्रॉम अराउंड 55 कंपनीज आउट ऑफ दैट 68 इन दैट इंडेक्स. और उसमें उसका टोटल टॉप लाइन इज समवेयर अराउंड 2.4 लाख करोड़ एंड इबिटडा मार्जिन इन FY20 वाज अराउंड 20%. 1H FY21 दैट इज द लास्ट टू क्वार्टर्स में आप देखोगे और उसको एनालाइज करोगे तो द टॉप लाइन इज ऑलमोस्ट लाइक 2,60,000 करोड़ एंड मार्केट एंड इबिटडा मार्जिन इज ऑलमोस्ट लाइक 23-24% इन दैट रेंज. सो द मोमेंटम हैज स्टार्टेड टू शो अप वेयर द मार्जिन्स स्टार्टेड टू क्लाइम. If you compare with just Infosys and TCS put together, ये दोनों company का market, I mean, इन दोनों company का revenue कुछ इतना ही होगा और कुछ 80,000 करोड़ का EBITDA है और इसका कुछ 60,000 करोड़ के आसपास का EBITDA है, लेकिन उसका representation almost 15%, 13% है index में और इस पूरा sector का खाली 3.5%. What is the okay? आप बोल रहे हो कि जो सिर्फ pharma का market cap है वो 11 लाख करोड़ है, right? Yes. I think TCS का मार्केट कैप कितना अभी? 11 लाख के आसपास. So one TCS is equivalent to the entire pharma sector in India. Yes, at this point of time. And the margins you are saying that margins कितना मार्जिन कमाते TCS अभी? 20%. So TCS का मेरे ख्याल से मार्जिन 25% के आसपास है और ये 1,90,000 करोड़ का टॉप लाइन है. इनका अभी 2.5 लाख करोड़ का टाइप लाइन है फर्स्ट हाफ में और समवेयर अराउंड 22-23% के आसपास मार्जिन. अगर आप 1H FY21 को एनालाइज करोगे, FY20 पे ये 2,40,000 और 20% पे. तो सो 2 लाख का मैं 20-25% पे लगाऊं तो 50,000 करोड़ फार्मा सेक्टर करता है, राइट बेटा? EBITDA आज के रेट में यस 50,000 करोड़ के आसपास का. एंड TCS डज द सेम? TCS नहीं, TCS कुछ 80,000 करोड़ के आसपास. Still interesting, interesting. Okay. The key takeaway for me, of course, is that the pharma sector, whatever said and done, whatever people say, is still, as the earlier slide told, that we are still 3.7%, I think, which is not even the mean for the last 20 years, right? Exactly. Plus, more than that, as a sector, the margins still have scope to grow. I think ye jo 19-20% hai, if and we'll understand how the margins play out, but big picture, 2,40,000 करोड़ के आसपास का टॉप लाइन है पूरे 55 कंपनी जो फार्मा में, 11 लाख करोड़ का मार्केट कैप है इनका. और द वे वी लुक एट फ्रॉम अ रेवेन्यू सेगमेंट पर्सपेक्टिव एंड द वे आई ट्राई एनालाइज द बिजनेस इज कि मैं इस रेवेन्यू को 4 कंपोनेंट में बांटता हूँ. ओके, एक कंपोनेंट हो गया आपका डोमेस्टिक बिजनेस जो ये 30% के आसपास ऑफ दिस रेवेन्यू ऑफ 2.4 लाख कम्स फ्रॉम डोमेस्टिक. ठीक है, उसके अपनी बेकरीज है, उसका the way you should look at this sector is completely different. The next 30% or 66,000 crores is the US piece. Okay, the third piece, which is somewhere around 35,000 crores, is the APIs and the CDMO CRAMS business put together. And the remaining 30% is the other markets. Isko ye jo others hai, isko aap combination of domestic or US dekho. बिकॉज इसमें अदर इमर्जिंग मार्केट्स हैं जहां पे कि आपका ब्रांडेड जेनरिक बिजनेस है, तो उसकी कुछ
the way of the business operates is very much identical in some markets as it is in India. कुछ मार्केट्स आपके यूरोपियन है जैसे कि जर्मनी रेगुलेटेड मार्केट्स है उनमें जेनरिक जेनरिक मॉडल है जो कि कंप्लीटली यूएस की तरह ऑपरेट करता है. सो द वे वी विल लुक एट दिस एंटायर प्रेजेंटेशन द वे वी विल लुक एट द कंपोनेंट्स इज हम लोग एक एक सेगमेंट में डोमेस्टिक बिजनेस को कवर करेंगे एक बिजनेस यूएस को कवर करेंगे थर्ड एपीआई क्रैम सीडीएमओ को कवर करेंगे और फोर्थ अदर्स जिसमें कि इट्स अ मिक्स ऑफ यूएस एंड डोमेस्टिक. And which, according to you, is the segment which has the highest potential in terms of margins? Let's go through it and come there. चलिए. Okay, perfect. So, अगर आप margins, I'll just flip through this slide. मतलब 16 company of those 55 companies have a market cap more than 20,000 crores. So they are classified as large cap. So almost 3/4. 78% of the market cap and 75% of the EBITDA of this segment is contributed by the large caps. And then there are almost like 40 companies, I mean, odd in the mid cap and the small cap zone. Jo ki tumhara remaining 25% of the EBITDA of this space deliver kar raha hai. Aaj ke date. And there will be guys who will emerge from here to add on to that large cap segment. Because wo shayad 10 saal piche ho is cycle mein. At this point of time, jahan pe Sun khada hai, ya Cadila khada hai, ya DB's khada hai. अर्निंग्स वाइज भी अगर आप देखोगे वीरेंद्र भाई कि 10 साल में पिछले द रेवेन्यू हैज कंपाउंडेड इन द 5 इयर्स एट 7% बट 10 साल में ऑलमोस्ट 15% पे धंधे का रेवेन्यू कंपाउंड किया है और एबिटडा भी ऑलमोस्ट 15-16% पे ग्रो किया है लास्ट 10 साल में एंड कंपोनेंट्स हैव गॉन फ्रॉम 30-31 टू ऑलमोस्ट 68 इन दिस फार्मा हेल्थ केयर इंडेक्स. So why are you talking about only 55 companies, Abhishek? Sorry, not 68 companies, but you are saying that those are not the companies, very short companies? I'm not going to talk about all the companies. I'm talking about the pharma space only. The 55 companies are 68. The pharma guys. And I'm going to focus on that. Got it. You're removing the other two parts. Yes. Now, you will see that pharma companies, jo 55 pharma companies, their aggregate capex plus R&D spend, hai, ठीक है वो FY17 पे ऑलमोस्ट पीक करने लगा 17% ऑफ देयर रेवेन्यूज दे हैव बीन स्पेंडिंग ऑन आरएनडी प्लस कैपेक्स पुट टुगेदर एंड फ्रॉम देयर दे हैव स्टार्टेड टू टेपर इट डाउन एंड इन FY20 इट इज ऑलमोस्ट कम डाउन टू ऑलमोस्ट 1.5%. लेकिन ये जो सुपर इन्वेस्टमेंट हुआ है ना FY15 FY16 FY17 इसका और लास्ट इसका बेनिफिट अब प्ले आउट करना चालू करे. सो बिकॉज ऑफ the super investment that you did and some of the challenges that did emerge in the export part of the business, your ROCs, which had peaked at almost 33% in FY14-15, had come down to almost 17% in FY20. No, इसको थोड़ा सा simple समझाइए हमारे viewers को. तो आप बोल रहे हो कि इन लोगों ने बहुत ज्यादा capex किया 13-14 से लेके 17 तक. काफी capex और R&D spend हुआ उस समय. तो वो क्या था? वो आपका peg था top line के ऊपर. ठीक है लेकिन 2015 से 17 और 18-19 के बीच में यूएस जो एक बहुत बड़ा कंपोनेंट है वहां पे जबरदस्त प्राइसिंग प्रेशर आया और कंपटीशन बढ़ा. तो उसके कारण क्या हुआ आपकी प्राइसिंग कम होने के कारण टॉप लाइन से जितना पोर्शन उड़ता है वो सीधा आपका इबिड्डा सोड़ जाता है. सो आई रिमेंबर आई थिंक इन FY 13-14-15 मोस्ट ऑफ दिस गाइस गॉट वेरी वेरी अग्रेसिव राइट इन टर्म्स ऑफ acquiring companies, whether it is Sun Pharma, whether it is Lupin, everyone went on a buying spree because you know the cycle will continue. So pharma mein bhi mere khayal mein wo cycle tha apna, right? FY 12 se leke 15-16 tak. Exactly. FY 11 to FY 16 ke time frame tha jab massive earnings growth aaya tha. And then you had some slack coming into the system. Aap kya hai ki revenue se peg kar diya aapne R&D. 15% revenue ka spend kar rahe ho to aap acha kaam kar rahe ho. There was no focus on R&D productivity to some extent. क्योंकि क्या आपका growth आ जा रही थी US में, आपके पास पैसा आ रहा है, आप invest किए जा रहे हैं। एक time आया जब वो pressure आया, then people had to stand up and say that you have to kind of evaluate every dollar that you are spending on R&D. What is the R&D productivity? Just a bigger budget doesn't help. You have to get the returns on every dollar spent on the R&D, or if for that matter even on your capex side. कैपेक्स में दूसरा प्रॉब्लम क्या हुआ आपके बहुत सारे
you know, you had these inspections and some of the facilities did get under the ban. So we will come to that segment when we speak about the US per se. Otherwise, you know, we'll not be able to finish it in time. ये अगर आप देख लेंगे ईवी बिड का 16 टाइम ईवी बिड का नॉर्मल लॉन्ग टर्म एवरेज है हमारे सेक्टर का स्पेस का. आज की डेट में ट्रेलिंग 12 मंथ में थोड़ा सा फर्स्ट स्टैंडर्ड डेविएशन वैल्यूएशन ऊपर एक्सपेंसिव दिख रहा है, बट इसमें आपको ये देखना पड़ेगा ये ट्रेलिंग 12 मंथ्स है बिकॉज मार्केट इज ऑलरेडी फैक्टरिंग इन अ पोटेंशियल मैसिव अर्निंग्स और ईबिटडा एक्सेलरेशन गोइंग फॉरवर्ड. सो ये कर्व अपने आप नीचे होने लगे एज योर नेक्स्ट इयर्स ऑफ हायर ईबिटडा स्टार्ट्स टू प्ले आउट. किसी को वैल्यूएशन चेक करना हो तो ईवी एबिटा इज द बेस्ट पैरामीटर और प्राइस टू बुक को प्राइस टू अर्निंग्स. ईवी एबिटा इज ऑल्सो वेरी डिफरेंट साइकिल्स में मैं डिफरेंट तरीके से देखता हूँ. देयर आर टाइम्स जब मैं ईवी टू सेल्स भी देखता हूँ बिकॉज क्या है कि एक फेज आया था जब बिकॉज ऑफ मैसिव प्राइसिंग इरोजन आपका सारा इबिटा उड़ गया था बट सेल्स चल रहा था उस समय. अगर उस दिन में मैं ईवी बिटा देखने लगूंगा तो मुझे 100 टाइम्स ईवी बिटा दिखेगा, बट दैट्स व्हाट द राइट मेजर टू लुक एट. एंड ईवी टू सेल्स ऑफ 3-4 टाइम्स एंड ईवी बिटा ऑफ अराउंड 15-16 टाइम्स वन ईयर फॉरवर्ड, दीज आर सम ऑफ द बिग पैरामीटर्स दैट आर पी. यू नो आई लुक एट ऑल द पैरामीटर्स अक्रॉस द डोमेस्टिक पीस. तो हमने क्या किया था, हमने कहा था 2,40,000 crore का जो टॉप लाइन है 55 कंपनियों का, उसमें से डोमेस्टिक बिजनेस कॉन्ट्रीब्यूट ऑलमोस्ट लाइक 30%, दैट इज अराउंड 68,500 crore का टॉप लाइन. ठीक है. Now, what is the characteristics of the domestic business and how should we look at it? ठीक है, अगर आप ये देखोगे कि इंडिया में टॉप 25 कंपनीज जो हैं आज की डेट में, they account all for almost like 2/3 of the market. Okay? And if you look at the long-term CAGR of the market, 10-12 साल में almost 11% पे टॉप लाइन कंपाउंड किया है इस बिजनेस का. पिछले 5 साल में 8% पे ये बिजनेस कंपाउंड किया है. अगर आपको फोकास्टिंग देखनी है कि मैं कैसे डोमेस्टिक बिजनेस को फोकास्ट करूं, तो मैं क्रूड वे की तरह देखता हूं कि पिछले अगर आप 15 साल के एवरेज देखोगे, जीडीपी टू रियल जीडीपी टू फार्मा मार्केट आईपीएम का ऑलमोस्ट 1.5 से 1.9 के बीच में मल्टीपल रहा है. तो अगर आप ये सोच रहे हो कि आपकी जीडीपी 60% से ग्रो कर सकती है अगले 10 साल तक, तो मेरे हिसाब से यू कैन ऑलवेज से दैट 10-11% पे आपका डोमेस्टिक फार्मा बिजनेस ग्रो कर सकता है. खाली 25 कंपनी ऐसी है जिनके पास मार्केट शेयर 1% से ज्यादा है. And that almost constitutes for 67% of the pharma market. So we are only talking about the domestic market right now. Exactly. Jo ki 30% of that 2.65 lakh crore market cap, 2.5 lakh crore sales hai. Sales. To simplify this, okay? When you say domestic, you know, iska matlab hai ki koi bhi jo banayega, medicine banayega, sirf India mein bechega. Exactly. इंडिया वाला पीस जो आप डोमेस्टिक में बेच रहे हो फार्मा मार्केट में, विच इज मोर ऑफ अ एफएमसीजी काइंड ऑफ अ बिजनेस इन माय. अभी आप सॉरी आगे जाने से पहले आल्सो हेल्प अस टू अंडरस्टैंड कि जब जेनेरिक बोलते हैं नॉन जेनेरिक बोलते हैं इसका क्या मतलब होता है. ओके सॉरी बट आई हैव टू कम टू वेरी बेसिक लेवल. ठीक है, हम लोग सबने कभी ना कभी क्रोसिन खाई होगी. हाँ, क्रोसिन और कैल्पोल और पैसिमोल, ये सारे के सारे का जो कॉमन ड्रग है जिसको इनके अंडर है वो पैरासिटामोल है, जो कि पैरासिटामोल है, राइट. लेकिन जीएसके उसको क्रोसिन के नाम से बेचता है, इपका उसको पैसिमोल के नाम से बेचता है, और जीएसके छोटे बच्चों के लिए उसको कैल्पोल के नाम से बेचता है. ठीक है, तो हम जब जाते हैं मार्केट में, हम जाके बोलते हैं भाई हमें क्रोसिन दे दे, तो वो हम ब्रांड बोल रहे हैं क्रोसिन दे दे, वो जीएसके का ब्रांड है. ठीक है, लेकिन जो उसमें एक इंग्रेडिएंट है जिससे कि एक्चुअल
थेरेप्यूटिक इफेक्ट आता है वो पैरासिटामोल है, वो आपका जेनरिक कहलाता है, वो नॉर्मल। अगर मैं पैरासिटामोल के नाम से बेच रहा हूँ तो वो जेनरिक है, जेनरिक जेनरिक, बट मैं उसी जेनरिक को अपना एक ब्रांड बना के बेच रहा हूँ, कैल्पोल या क्रोसिन या पैसिमोल, वो एक ब्रांडेड जेनरिक है। तो ब्रांडेड जेनरिक, तो यूएस में जेनरिक जेनरिक का मॉडल है, मतलब कि आपका इंडिविजुअल ब्रांड नहीं बन रहा उस मॉलिक्यूल का, मॉलिक्यूल के नाम पे सब्स्टिट्यूट हो जाता है वो। डॉक्टर अगर क्रोसिन भी लिखेगा तो वो जो फार्मासिस्ट है वो उठा के पैरासिटामोल का पैरासिटामोल पैसिमोल दे देगा उसको, इतना का बना हुआ दे देगा। बट इंडिया में अगर वो क्रोसिन लिख रहा है तो फार्मासिस्ट के पास वो राइट नहीं है कि वो सब्स्टिट्यूट कर दे। Got it. तो कहने का मतलब है जो जो बेसिक इंग्रेडिएंट होता है जैसे कि पैरासिटामोल है, दैट इज द जेनेरिक। एग्जैक्टली। यू गो टू अ ब्रांडेड क्रोसिन और ब्रांडेड यू नो अदर नेम्स, देन इट इज ब्रांडेड जेनेरिक। एग्जैक्टली। उसको ब्रांड की तरह बेच रहे हैं। मेरा जीएसके का ब्रांड क्रोसिन है, क्रोसिन इज अ ब्रांडेड जेनेरिक, क्योंकि जो पैरासिटामोल है उसका पेटेंट जा चुका है, आज कोई भी उसको बना सकता है। अगर आप नया प्रोडक्ट बनाते हैं, कोई नया इनोवेशन करते हैं, तो उसको उसका क्या आपको एक आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन मिलता है। तो उस नए प्रोडक्ट को अगर आपने जब क्रोसिन बोला था तो उस समय आप क्रोसिन से लॉन्च कर रहे हो, तो क्रोसिन और पैरासिटामोल सेम था, लेकिन 20 साल के बाद जब वो पैटर्न एक्सपायर हो गया तो कोई भी उसको बना सकता है। तो उस समय जिसने वो पैरासिटामोल को बनाया उसने क्रोसिन नाम नहीं बोल के उसको पैसिमोल नाम बोला या उसको कैल्पोल नाम बोला। समझे। और जब नॉन जेनेरिक होता तो नॉन जेनरिक होता है तो पैरासिटामोल के नाम से लिखता है भाई, मतलब फिर तो डॉक्टर पैरासिटामोल लिखता है, वो जिसने भी मैन्युफैक्चर करके डाला होगा फार्मासिस्ट के पास उसको दे देता है पैरासिटामोल के नाम से। और आप बोल रहे ये दिस इज मोर प्रोमिनेंट इन यूएस, द जेनरिक जेनरिक मॉडल इज मोर प्रोमिनेंट इन यूएस और इन द यूरोपियन मार्केट्स। द रीजन व्हाई इट्स वेरी प्रोमिनेंट देयर कि वहां का रेगुलेटर जो है वो बहुत स्ट्रांग है, वहां के पब्लिक को ये मालूम है कि यूएस एफडीए ने अप्रूव कर दिया, तो एक स्टैंडर्ड क्वालिटी मिल रही है। I don't need to worry about कि वो काउशर पे बना था कि एक CGMP practiced जगह में बना था। FDA is assuring that uniform quality will be available. So, I'm sure that will be much much cheaper than a generic brand. Yes, branded में आप brand कर रहे हो तो आप उसके लिए salesforce employ कर रहे हो, आपकी SG&A spend बढ़ रहा है, तो of course definitely gross margins of a branded generic will be higher. Possibly a gross margin of a generic generic will be lower. लेकिन EBITDA margin पे हो सकता है आप equal हो जाओ। उसका कारण क्या है कि आपका SG&A spending branded generic पे ज्यादा है because you are spending on promotions, but इसमें आपका EBITDA उतना SG&A spend ना। Understood. No, thank you so much. So into again to just put into perspective, I think ये बहुत जरूरी point है कि domestic का मतलब जो companies India में बना के the companies who does manufacturing in India और India में ही बेचती है ज्यादा से ज्यादा, और exactly. उसमें दो होते हैं जेनेरिक और नॉन जेनेरिक और ब्रांडेड जेनेरिक जिसको बोल देते हैं। जेनेरिक exactly. का मतलब है कि द मॉलिक्यूल जहां से दवाई बनती है, जैसे पैरासिटामोल हुआ, और ब्रांडेड मतलब क्रोसिन हुआ, इन अ वेरी सिंपल लैंग्वेज बस। एग्जैक्टली। चलो थैंक यू सो मच। व्हाई इज एंड व्हाई यू शुड लुक एट दिस डोमेस्टिक बिजनेस एज अ FMCG बिजनेस एंड व्हाई द वैल्यूएशन ऑफ दिस पार्ट ऑफ द बिजनेस इज एक्सट्रीमली हाई, हम उस पे थोड़ा सा टाइम स्पेंड करते हैं, ठीक है। सो ब्रांड्स एंड अप बीइंग एन इकोनॉमिक मोट। अब मैं उसको क्यों बोल रहा हूँ कि जो आप ये देखो कि भले ही इंडिया में 85,000 ब्रांड्स या प्रोडक्ट्स इन द मार्केट हैं, बट ओनली 170 ब्रांड्स आर देयर इन द इंडियन मार्केट जिनका एनुअल रेवेन्यू 100 करोड़ के ऊपर। वाओ, सॉरी, लेट मी गेट दिस। सो यू आर सेइंग डोमेस्टिक में 85,000 ब्रांड्स हैं। यस, और प्रोडक्ट्स, दैट्स करेक्ट, एग्जैक्टली। ओके, और उसमें से 170 ब्रांड्स ही हैं, which is only 170 products. नहीं, ब्रांड्स भी बहुत सारे हैं, but there are only 170 brands जिनका individual sales 100 करोड़ के ऊपर है, which is 2%. In terms of 170 divided by 85,000, मतलब 1% के आसपास, उससे भी कम होगा, 0.1%. But sales of these 170 products is almost equivalent to 33% of the market. मतलब 1,40,000 crore का डोमेस्टिक मार्केट है, मार्केट टोटल, इंडियन डोमेस्टिक मार्केट, उसका जस्ट 170 ब्रांड्स डू ऑलमोस्ट 33% ऑफ द सेल्स। वन थर्ड ऑफ द सेल्स। दूसरा, इन 170 ब्रांड्स आर हेल्ड बाय ओनली 42 कंपनीज, जबकि कंपनी इंडिया में 1,000 से ज्यादा होंगी, बेच रही होंगी, एंड ओनली 5 कंपनीज
have almost 65 of those brands above 100 crores. So मतलब क्या है कि अगर आपने 100 करोड़ प्लस ब्रांड बना लिया है तो आपने एक एफएमसीजी ब्रांड खड़ा कर लिया इंडिया में बच्चों. And who are the biggest guys? Who are the name the top guys, the Sun Pharma's, the GSK's, the Abbott's, the big guys will have the big brands. Okay? The true test of a brand कब होगा? जब आप क्राइसिस में जाते हो, right? So जब मार्च में अपना कोविड क्राइसिस चालू हुआ तब ना सेल्स रेप जा पा रहा था डॉक्टर के पास, ना पेशेंट जा रहा था डॉक्टर के पास, पर लोग बीमार पड़ रहे थे, उनको दवाई खानी थी. तो जो 100 करोड़ प्लस ब्रांड्स हैं, क्योंकि पेशेंट रिकॉर्ड भी बहुत हाई है और फार्मेसी रिकॉर्ड भी वही है, भैया मुझे बुखार हुआ पैरासिटामोल दे दे भाई मेरे को, yes, को खांसी हो रही है भाई एंटीबायोटिक के नाम पे ऑगमेंटिन दे दे मेरे को, ये सारे ब्रांड्स हैं, राइट. So the top 100 crore brands grew even in that period when the pharma market had collapsed to a negative in some months and overall grew by only 3-4% by almost 11%. That is the strength of the branded generic franchise you have in India. And that is why people are willing to give this business high multiples. Ye business hai, agar aap compare karoge, main yahan pe kehke maine 25 companies chhodi hai. और कुछ ग्लोबली डाइवर्सिफाइड कंपनी है, सन, सिप्ला, एल्कम, लुपिन, कडिला, जो इंडिया में भी बेच रही है और ग्लोबली भी बेच रही है. तो मैंने क्या किया, इनके सारे बिजनेसेस का इंडिया सेल्स को समअप कर लिया, ठीक है. तो इन 25 कंपनियों का इंडिया सेल्स इज ऑलमोस्ट लाइक 64,000 crores. बट आप देखोगे जो कि इंडिया फोकस्ड बिजनेसेस हैं, उनका वर्किंग कैपिटल डेज क्या बोल रहा हूँ? मैं बोल रहा हूँ कि आपने जो जो प्योर प्ले डोमेस्टिक कंपनीज हैं, दैट इज अ डोमेस्टिक रेवेन्यू 15,000 करोड़, राइट? हाँ, लाइक इसमें एवरेज इनको समअप करोगे तो 15,000 करोड़ है. इन सारी कंपनियों की आप आरओसी देख लो, 25-40% के बीच में. बट जो ग्लोबली डाइवर्सिफाइड कंपनी है उनकी आरओसी थोड़ी नीची है, नीची है बिकॉज अदर पार्ट ऑफ द बिजनेसेस में वो स्ट्रगल कर रहे होंगे अभी. 10-13% इवन सन सप्लाई 10-13%, राइट? हां, 6-7% कैनेडा 10% एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम बिकॉज दे आर इन्वेस्टिंग इन सम अदर मार्केट जहां पे वो लूज कर रहे होंगे. गॉट इट. बट आप ये देख लो कि अगर मैं इन इन सारी 25 कंपनियों की इंडिया बिजनेस को कंपेयर करूं तो दे डू सेल्स ऑफ अराउंड 64,000 करोड़. अच्छा अच्छा, ये एडेड 48,000 करोड़ प्लस 15,000 करोड़. Yes, ठीक है. इनकी सेल्स ऑलमोस्ट 64,000 करोड़ हो रही है, बट इनका जो करंट ईवी है इन 25 कंपनियों का, इनका खाली 7 लाख करोड़ के आसपास है. ऑन द कॉन्ट्ररी, एचयूएल डज ओनली 40,000 करोड़ ऑफ सेल्स और उसका ईवी अकेला एचयूएल का 5,50,000 करोड़ है बिकॉज इट सेल्स इट ट्रेड्स एट अराउंड 13 टाइम्स ऑड ईवी टू सेल्स. एंड दीस गाइस, अब मैं यही चीज दिखाना चाहता हूँ. अगर आप यहाँ पे देखोगे, चलो मैं एक सिंपल कंपैरिजन कर रहा हूँ, जीएसके और एबिट प्योर प्ले डोमेस्टिक कंपनी जो लिस्टेड है, और मैं उसको सन के डोमेस्टिक बिजनेस से कंपेयर कर रहा हूँ, ठीक है? सॉरी सॉरी अभिषेक, यू कैन गो बैक टू द स्लाइड, ओके, लास्ट स्लाइड. सो आई अंडरस्टूड दैट इसमें आपने बोला कि जो प्योर प्ले डोमेस्टिक कंपनीज है ये अपने एबिट, जीएसके, सनोफी एंड ऑल दिस कंपनीज, राइट? And then you also mentioned there are diversified companies जिनका आपने domestic revenue लिया है. साल से प्लान कम साल का 9,000 करोड़ का revenue है. Yeah, if it, and of course it's evident that the ROCs for the pure play domestic companies is much much higher compared to the diversified companies. That is one point I'm taking away. Second point is that the total revenue is 64,000 crores for all these 25 companies. What are there in front of whether it's diversified or whether it's pure play domestic is 64,000 crores. Of only domestic revenues. तो मैंने diversified का खाली domestic revenue लिया है. हाँ जी. तो मैंने जब 25 companies का EV current EV किया and you compared this to HUL or Nestle, right? HUL or Nestle is around 13-14 times. वो तो 13-14 times sales पे create करे. मैं arrive करना चाहता हूँ इसका क्या value होना चाहिए. ये 64,000 करोड़ का sales total company ये सारी ये खाली 7 लाख करोड़ पे trade कर रही है और इनमें In, and this is only 40% of the overall sales because baki 60% log worldwide baki jagah bech rahe honge. And then if, even if I have to give this, this is also trading around what 12-13 times, right? Only domestic.
you're talking about 7 lakh 20, but that is only 40% of the sales. So this is the big takeaway that most domestic, pure play domestic companies get higher multiples because of the ROCs are much, much higher compared to the diversified companies. And right now, if you have to compare the domestic revenue and EV to sales for domestic, revenue pharma companies, it is in line with HUL Nestle, but more important is that means you're not giving any value to the 60% mark. Exactly. 60% of the business. Got it. But अगर मैं HUL उसको छोड़ दूं, ठीक है, और मैं कोशिश करूं खाली देखने के लिए कि हमारे पास ऑलरेडी लाइव एग्जांपल है Abbott और GSK का, जो कि प्योर प्ले डोमेस्टिक कंपनीज हैं, उनको मार्केट 7 times, 8 times के आसपास मल्टीपल देती है सेल्स। सो अगर आप देखोगे यहाँ पे GSK है, Abbott है, और मैंने एग्जाम्पल के लिए सन का डोमेस्टिक बिजनेस निकाल लिया, ठीक है। GSK का मार्केट शेयर इन इंडिया इज 2.9%, Abbott का मार्केट शेयर 3.5% है, बट सन का डोमेस्टिक बिजनेस जो 9,700 crore का है, इट्स मार्केट शेयर इज ऑलमोस्ट 8% ऑफ द फार्मा मार्केट। इट्स द लार्जेस्ट प्लेयर, राइट। अगर आप देखोगे नंबर ऑफ 100 crore प्लस ब्रांड्स, GSK के 8 है, Abbott के 15 है, तो सन के पास भी 14 ब्रांड्स ऐसे हैं जो कि 100 करोड़ प्लस है। So in no manner is the Sun's domestic business inferior to a standalone listed business of an Abbott or a GSK. So, and that's the reason I'm saying कि अगर मैं एक simple equation करूँ यहाँ पे कि जो listed companies को मैं उसका नहीं देखता हूँ जो HUL या उसको मिल रहा है, अगर listed companies को 7 to 8 times का multiple मिलता है और मैं ये 64,000 crore की जो total Indian revenue थी उसको मैं अगर 8 times का multiple देता हूँ तो domestic EV should be somewhere around 5 lakh crore के आसपास। तो वो जो 7 lakh crore जो आप पीछे में देख रहे थे ना, almost 60% of that is just explained by the domestic business out there. To cut the long story short, मेरा sense है कि you have to evaluate lot of these large diversified companies on an SOTP basis, where it could be a scenario where the domestic business is largely funding their global expansion. Okay, and the global expansion at this point of time might be earning you a negative yield and pulling the overall margins down. Then, so sorry, man, again, just to simplify things for me, तो आपने बोला अगर domestic revenue इसका 64,000 crore है और अगर 8 का multiple इसको देता हूँ तो 5,12,000 crore का EV होना चाहिए only for the domestic. Only for domestic. And yes. That means the remaining whichever is क्योंकि 7,27,000 crore का जो आज की date में है. That is valuing for the remaining 60% of the business. हाँ, तो 60% जो रेवेन्यू है उसको हम लोग 2,18,000 crore दे रहे हैं, which is what, nothing, right? Exactly. और इस सन का समझाइए, सन का तो it looks very interesting to me. तो आप बोल रहे हो कि सन का डोमेस्टिक पोर्टफोलियो इतना स्ट्रॉन्ग है कंपेयर टू GSK, Abbott एंड ऑल. अगर मैं एक सिंपल एक्सरसाइज करूं, अगर मैं मानूं, एंड ये बात है कि हाँ, दिस इज इट, आई एम नॉट गिविंग अ रिकमेंडेशन हियर, इफ आई अज्यूम that Sun's domestic business is not inferior to Abbott's business and GSK's business, and I give Sun's domestic business the same multiple as to an Abbott or a GSK, then aaj ki date mein 70% of Sun's EV will be explained just by its domestic business. Or Sun ka domestic business is only 30% of its top line. Okay. आज 9,700 crore का इसका रेवेन्यू है सन का। हाँ, और जो टोटल रेवेन्यू कुछ 30,000 crore के आसपास है। 30,000 crore, राइट? हाँ। अगर मैं ये 10,000 crore का जो डोमेस्टिक बिजनेस है, उसको अगर मैं सेम मल्टीपल दूँ या तो Abbott के बराबर या GSK के बराबर, तो जो उसकी वैल्यू होगी कुछ 70,000-80,000 crore का ईवी हो जाएगा। और आज की डेट में अगर आप सन का ईवी देखोगे तो वो कुछ 1,20,000-1,30,000 crore के आसपास होगा। So almost 65-70% of Sun's value today is just explained by its domestic business, which is only 30% of its top line. If you are taking assumption that their business is as good as an Abbott or GSK, so yahan pe aap sare parameters dekh lo to kahin bhi inferior lagta hai.
मुझे डाइजेस्ट करने दीजिए ये, तो आप बोल रहे हो अगर 10,000 करोड़ डोमेस्टिक रेवेन्यू है सन फार्मा का और 20,000 करोड़ इज द इंटरनेशनल बिजनेस, राइट? यस. और आज उसका वैल्यू गिवन इफ एनीवन बिलीव्स कि यू नो सन इज नॉट सन इज इन लाइन विद द डेटा व्हाट यू प्रेजेंटेड, यू नो इन लाइन विद जीएसटी एंड एबर्ड एंड वी गिव द सेम वैल्यूएशन व्हिच इज 7 और 8 टाइम्स, दैट मींस 70,000-80,000 करोड़ तो ईवी सिर्फ डोमेस्टिक बिजनेस की बनती है और जो बाकी 20,000 करोड़ रह गया उसको जो मल्टीपल आज की डेट में मिल रहा है वो 1-1.5 टाइम्स है, राइट? Exactly, 2 times gas plus 1.5 times. You are giving, but if we assume we give 7-7.5 times, you know, 7-7.5 times of domestic valuation in line with GSK and EBIT, it will be 1-1.5 times you're giving for international business, which is bizarre. Bizarre hai nahi, we are not, I'm just, this is, ye cheez hai, ab sahi hai, galat hai, I'm not here to kind of give a recommendation on any stock. Mera simple hai, ki if you analyze, and Sun is the number one domestic company in India. EBIT se bada hai, 3 times bada hai, GSK se 3 times bada hai, और ब्रांड बिल्डिंग कैपेबिलिटी उतनी है जितनी किसी और की है. सो दैट इज व्हाई व्हाट यू हैव टू से एंड व्हाट यू हैव टू लुक हियर इज दैट डोमेस्टिक बिजनेस रफली हमारे यूनिवर्स का जो पूरा फार्मा यूनिवर्स देख रहे हैं 30% ऑफ द बिजनेस कम्स फ्रॉम डोमेस्टिक बिजनेस फॉर ऑल द 55 कंपनीज पुट टुगेदर एंड दैट पार्ट ऑफ द बिजनेस इज वेरी वैल्यूएबल बिकॉज इट इज मोर एफएमसीजी काइंड एंड दिस इज द बिजनेस दैट हैज बीन फंडिंग फॉर लॉट मेनी कंपनीज देयर ग्लोबल एक्सपेंशन over the years. अब हमने डिस्कस तो कर लिया ये पीस, लेकिन हमें थोड़े रिस्क के बारे में अवेयर होना चाहिए कि इस पार्ट ऑफ द बिजनेस में क्या रिस्क चल रहा है इस समय. ओके, तो 2-3 चीजें हैं जिसके लिए आपको अवेयर रहना पड़ेगा. एक तो यहाँ पे प्राइस कंट्रोल गवर्नमेंट लाना चालू कर दिए, तो कभी भी कुछ भी ब्रांड खींच के जहां पे डॉक्टर का गवर्नमेंट को लगता है वो प्राइस कंट्रोल में ले आती है तो उसमें एक प्रॉब्लम आता है उसमें. लेकिन क्या होता है कि भले ही प्राइसिंग कम जाती है, हमने देखा है कि जो मोर पावरफुल ब्रांड होता है उसके वॉल्यूम्स जबरदस्त बढ़ जाते हैं प्राइस घटने के बाद. एक टिपिकल एग्जांपल था ऑगमेंटिन करके एक एंटीबायोटिक है जो कि जीएसके का एंटीबायोटिक है, उसकी प्राइसिंग होती थी 600 रुपए बाकी पर टैबलेट, बाकी सब की उसके भी नीचे होती थी 100 रुपए. जब उसका प्राइस कटा तो उसका ऑलमोस्ट 70-80% उसका प्राइस कटा, बट ओवर द नेक्स्ट 2-3 ईयर्स उसके वॉल्यूम डबल ट्रिपल हो गए. So, but nonetheless, pricing is a big risk per se in this part of the business. Second, government beech beech mein aake bolti hai ki bhaiya, you know, doctors se likhwayenge aapki khali brand ki jagah wo khali generic likhe, to wo crocin ki jagah khali paracetamol likhe. Jab aisa hoga, wo us samay bhi branded business ko problem ho sakti hai. Teesra jo risk hai wo hai on the pharmacy side. जैसे जैसे ई फार्मेसीज बढ़ रही हैं, तो ये ई फार्मेसीज क्या करती हैं? आप ई मतलब इन ई फार्मेसीज में ऑर्डर करते हो, वो डॉक्टर से फोन कराती हैं, वहां पे सब्स्टिट्यूशन करवा सकती हैं, बोल के ये सर आप कैलपोल की जगह आप क्रोसिन की जगह आप पैसिमोल ले लो. तो सम अमाउंट अगर सब्स्टिट्यूशन जो अभी नॉट अलाउड है, बट इफ गवर्नमेंट अलाउज दीज ई फार्मेसीज टू गो अबाउट विद सम सब्स्टिट्यूशन, दैट कुड बी अ रिस्क ऑन द ब्रांडेड मॉडल. अंटिल एंड अनलेस दैट चेंजेस, this is a very consumer oriented business and deserves to some extent premium valuations versus the rest of the business. Got it. So Abhishek, before we jump to US generics, can you just sum up the domestic ones? Like I can do, but I think it's much clearer from you what I understood from you. So just to sum it up in 2-3 minutes, this generic or the domestic business accounts for almost 30% of the top line of the pharma companies as a whole, as a group. This is more a branded generic business, more a consumer oriented business. The stickiness of the sales is very high, cash flows generated are very high, EBITDA margin yahan pe kafi strong hota hai comparatively to the other business. ROCs of the business are extremely high, the reason being because aapki working capital kam hota hai is business mein. और बहुत सारे कंपनियां ब्रांड को मतलब मैन्युफैक्चरिंग को आउटसोर्स कर देते हैं, तो आपका रिक्वायरमेंट ऑफ बिल्ड सेटिंग अप कैपेसिटीज और बिग कैपेक्स इज लोअर. सो टू दैट एक्सटेंट दिस इज अ वेरी यू नो वेरी कैश फ्लो फ्रेंडली बिजनेस व्हिच पोटेंशियली डिजर्व्स हायर वैल्यूएशन वर्सेस द रेस्ट ऑफ द बिजनेस. और यहाँ पे
you know, if you look at the pure play companies which trade at very significant multiples, and if you allow apply the same multiples to the domestic business of diversified companies, you will end up seeing that large part of the value, whether it's 50% to 70%, in many of these companies just gets explained by their domestic franchise. So one question in domestic, why does Novartis does as low as ROCs of 5% compared to other pure play domestic companies? Why does Novartis do it? I'll have to get back to the notes. I specifically uska study nahi kiya. No, let's move ahead. Not a problem. Yeah. So the second is US generics. So US generics is the second piece. This is almost of the same size, 28% to 29% ke beech mein. Theek hai? Almost 66,000 crores danda ho raha hai from the US business based on FY20. Okay. नहीं इसको भी प्लीज आप एक बार समझा दीजिए कि व्हाट डस यूएस जेनेरिक मींस, यू नो कि मैं सन हूं या मैं लुपिन हूं या मैं कैडिला हूं. तो आपको समझने के लिए इसमें क्या है कि यूएस इज अ पैटेंटेड मार्केट. जब भी यूएस में कोई प्रोडक्ट पैटेंट एक्सपायर कर रहा है, सपोज क्रोसिन था वहां पे और 2000 में उसका पैटेंट एक्सपायर होगा, अब पैटेंट एक्सपायर हो गया है तो कोई भी जाके उसको बना सकता है. तो आप क्या करते हो, आप अपना उसकी मैन्युफैक्चरिंग करते हो इंडिया में और यूएस में एनडीए फाइल करते हो कि भैया मुझे भी क्रोसिन अर्थात पैरासिटामोल बेचना है. तो आप क्रोसिन के लिए नहीं, आप पैरासिटामोल को फाइल करते हो यूएस एफडीए में. आप कहते हो कि मेरा जो पैरासिटामोल है दैट इज बायो इक्विवेलेंट टू अ जीएसके क्रोसिन. तो मेरा प्रोडक्ट है वो आइडेंटिकल है इन एवरी शेप एंड फॉर्म टू द इनोवेटर्स प्रोडक्ट. जब एक्सपायर हो जाता पैटेंट आपके यूएस मार्केट में, एफडीए उसको अप्रूव कर देता है, तो आप जाके वो माल यूएस में बेचना चालू कर देते हो. क्योंकि आपका माल फार्मेसी में पहुंच गया है जिस दिन वो पैटर्न एक्सपायर हो गया है, जब डॉक्टर वहां पे क्रोसिन का प्रिस्क्रिप्शन भी लिखेगा और जो पेशेंट है वो जाके खड़ा होगा फार्मेसी में, आपका जो फार्मासिस्ट है वो उसको फाइजर का पैरासिटामोल या क्रोसिन नहीं देगा, वो जो अवेलेबल है आपका भी तुरंत ही तुरंत सब्स्टिट्यूट करके दे देगा. तो आपका मार्केट शेयर, आपको मार्केट शेयर लेने के लिए आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगा कि आप जाके सेल्स फोर्स बैठा रहे हो वहां पे. आपने बनाया, आपको अप्रूवल मिल गया, आपने प्रोडक्ट को अवेलेबल करा दिया, वो अपने आप बिकना शुरू हो जाए. कहने का मतलब है कि कोई भी जो ब्रांड होता है, जैसे हम इस एग्जांपल में ले रहे हैं यू नो क्रोसिन है, उसका एक लाइफ टर्म होता है, जैसे 20 साल आपने बोला कि पैटेंट होता है, वो जो लाइफ जब खत्म हो जाता है देन यू नो देयर इट्स एन अपॉर्चुनिटी विच इज ओपन टू एवरीवन कि उसका जो इनोवेटर है उसका वो एक डुप्लीकेट या जेनेरिक बना सकता है और वो इफेक्टिव होना चाहिए ऑफ कोर्स. एग्जैक्टली इक्वल, मतलब जब वो आप खाते हैं तो उसका जो ब्लड कंसंट्रेशन होता है उस मॉलिक्यूल का, आप में चाहे आप फाइजर का ब्रांड खाओ चाहे आपकी मॉलिक्यूल खाओ, इट बिहेव्स सेम इक्विवेलेंट इन योर बॉडी. एग्जैक्टली. सो एज कंपनीज इन इंडिया, अगर मुझे पता है कि हम कौन कौन से इनोवेटर का ब्रांडेड प्रोडक्ट यू नो का लाइफ साइकिल खत्म होने वाला है, 15-20 साल का पेटेंट खत्म होने वाला है, मैं अपना 2-3-4 साल पहले ही उसका जेनेरिक बनाना चालू कर देता हूँ ताकि मैं उसको जाके यूएस में जाके उसको जेनेरिक के नाम से बेच सकूं. एग्जैक्टली. ये मॉडल है वहां पे, जेनेरिक मॉडल टिपिकली इसको बोलते हैं. ठीक है. अगर मैं अब मैं क्या कर रहा हूँ, पिछले 10 साल का आपको रेवेन्यू दिखा रहा हूँ कि यूएस में क्या रहा है इंडियन कंपनीज का. ठीक है. और एग्जाम्पल सेट करने के लिए मैंने टॉप 15 कंपनियां ली. Indian top 15 companies by sales in US. ठीक है? These top 15 companies used to do almost $2.5 billion all together in sales in US in FY11. ठीक है? और एक massive growth phase आया FY11 से FY15 का, जबकि वो $2.5 billion sales almost $7.4 billion हो गया FY16. इस phase में आपके जो आज के biggies हैं, the players like Sun, Dr. Reddy, लार्ज 5 कंपनीज जो कि मैसिवली ग्रो कर रहे थे उस समय. ठीक है. इस फेज में क्या था, प्राइसिंग एनवायरमेंट जो था यूएस में काफी बेनाइन था, क्योंकि कॉम्पिटिशन थोड़ा लोअर था, एक जेनरिक के 50 मॉलिक्यूल नहीं पड़े हुए थे, एनडीए का बैकलॉग बहुत तगड़ा था यूएसएफडी उतना एफिशियंट नहीं था उस समय, क्योंकि उसके पास रिसोर्सेज कम थे, पैसा नहीं था उसके पास उतना, उतने लोग नहीं आ पाए थे, तो उनका बैकलॉग पता चला गया था. आप एनडीए फाइल कर रहे हो लेकिन आपको अप्रूवल आ गया 30-40 महीना लग रहा है. ठीक है. अब अप्रूवल आ नहीं रहा है तो जो एग्जिस्टिंग मार्केट में है वो इज हैविंग अ हनीमून पीरियड.
टू सम एक्सटेंट, ठीक है। जो नॉन कंप्लायंस सीजीएमपी इश्यूज था, मतलब कि आपके वार्निंग लेटर हो गया या प्लांट बंद कर दिया, वो सारे इवेंट्स काफी कम थे उस फेज में, बिकॉज एफडीए के पास इतना रिसोर्स ही नहीं था, इतने इंस्पेक्टर्स ही नहीं था कि वो बैठ के सारे के फैसिलिटी को अराउंड द वर्ल्ड इंस्पेक्ट करे ऑन अ वेरी रेगुलर शॉर्ट इंटरवल्स, ठीक है ना। और इस फेज में बिटवीन FY08 टू FY14-15 एक बहुत बड़ा पैटेंट एक्सपायरी साइकिल आया, जो आप बोल रहे हैं ब्रांड एक्सपायर करने वाले, तो बहुत सारे बड़े बड़े प्रोडक्ट्स, लिपिटोर हो गया, क्रेस्टोर हो गया, सारे जो 8-8 बिलियन 5-5 बिलियन के मॉलिक्यूल्स थे, ये सारे ऑफ पैटेंट जा रहे थे इस टाइम। तो जैसे वो ऑफ पैटेंट गए, आपको अपॉर्चुनिटी मिली, तो ये बहुत ही बड़ा बूम फेज आया फॉर द इंडियन प्लेयर्स एंड दे रियली मिंटेड सिग्निफिकेंट मनी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। बट उसके बाद क्या चेंज हुआ FY16 में, एक तो FDA थोड़ा स्ट्रेंथन हुआ, उसने बोला कि भैया मैं क्या है, मैं आपसे थोड़े पैसे लूंगा कि मैं और आदमी रिक्रूट कर सकूं। तो FDA ने जुडुफा, जेनरिक ड्रग यूजर फी एक्ट बनाया, जिसमें कि अब आप हर फाइल कर रहे हो उसके साथ आपको $200,000 देने पड़ेंगे, ठीक है। आपकी फैसिलिटी को चलाने के लिए आपको एक फैसिलिटी फीस देनी पड़ेगी, अगर आपके पास 20 से ज्यादा ANDAs है तो आपको एनुअल फीस $1.5 मिलियन पड़ेगा। तो क्या हुआ, द कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस स्टार्टेड टू गो अप इन US। दूसरा चीज क्या हुआ, बिकॉज आपके FDA के पास इतना सारा पैसा आया, तो वो अपनी टीम को स्ट्रेंथन कर पाया, वो और लोग को रिक्रूट कर पाया, वो और इंस्पेक्टर्स को बना पाया, तो उसने क्या किया, उसने गारंटी किया कि मैं 10 से 12 महीने में आपको अप्रूवल देना चालू कर दूंगा आपके। तो अप्रूवल्स बढ़ गए एक साथ सडनली, बिकॉज FDA got the resources, they could take it from the industry itself, and they were able to give faster approvals. Faster approvals आए तो competition बढ़ा तो pricing पे impact आया। तीसरा problem क्या आया, आपके ये FDA issues थोड़े आ गए, कहीं plant बंद हो गया, किसी को warning letter आ गया, जो दो दो तीन तीन साल तक आपका plant फंस गया, तो बहुत सारे आपके approvals नहीं आ रहे हैं और आपको कुछ molecules withdraw करने पड़े, तो उस कारण से भी आपका pressure आया। So this was a phase from FY16 to FY20, अगर आप देखोगे वो 15 कंपनी की 7.5 से 8 बिलियन के बीच में ही roughly sales रहा। Got it. Sales got stagnant in that phase. But आपको इसमें भी क्या ना, इसमें the most important thing that you should look here is कि इस phase में actually ये वाला देखते हैं पहले, एक मिनट से। हाँ, अगर आप इन्हीं 15 कंपनियों को आप दो पार्ट में डिवाइड करो, टॉप 5 और टॉप 15, इमर्जिंग टॉप 10, ठीक है, जो पहले 5 है टू टॉप के, Aurobindo, Sun, Dr. Reddy, Cadila, Lupin, these are top 5. And the next 10, Cipla, Glenmark, Alcon, ये सब जो emerging जिसको बोलते हैं top 10 में। तो ये पिछले 5 साल में जब sales stagnant रहा है, उसमें आप देखोगे जो emerging players हैं, they have done extremely well. FY15 में they used to sell only $1 billion worth of sales, and today they are almost close to around $2.4 billion. इन लोगों ने अपना sales को 18% पे compound किया उस market, जबकि the biggies have remained largely flat. So struggle जो किया है कुछ लोगों ने, वो the top 5 among the Indian players, because उनके पास बड़ा portfolio हो गया था, 1 billion का product sales हो गया था each of the companies का US में, और एक दो product ऐसे थे जो कि 100-100 million, 150 million बना रहे थे। तो जैसे new entrants आए, उनको major impact आया, so it became tougher for the much bigger guys in the US at that point of time. तो आपने mix देखोगे, आप जो top 15 है उसमें अगर 15% सेल्स लास्ट 10 से आता था और 85% सेल्स टॉप 5 से आता था, आज की डेट में वो 70-30 हो गया। सो द इमर्जिंग गाइस हैव गेन शेयर, दे हैव गेन मोर सेल्स, एंड द टॉप 5 हैव लॉस्ट शेयर टू सम एक्सटेंट। वेरी इंटरेस्टिंग। सो यू से दैट दीस गाइस वर नॉट इंपैक्टेड टू मच, दैट द इमर्जिंग 10 कंपनीज, बिकॉज़ उनका पोर्टफोलियो कम था, छोटा था और देयर वर चैलेंजेस। ये लोग थे जो कि चाहे नया मॉलिक्यूल लॉन्च कर रहे थे, इनको अप्रूवल आ रहा था, तो जो एग्जिस्टिंग मॉलिक्यूल को जो चैलेंज कर रहे थे, तो जो सपोज सन बेच रहा है आज 100 रुपए 100 मिलियन का एक मॉलिक्यूल, अगर आज की डेट में एलेम्बिक को अप्रूवल आ गया, तो एलेम्बिक ने $30 मिलियन सेल्स सन से ले लिया, या प्राइस कम हुआ तो 20 मिलियन का तो प्राइस ही कम इंपैक्ट आ गया, 30% शेयर लगा, तो सन का 100 का 50 हो गया, एलेम्बिक का 20 हो गया, मतलब। सो the existing large cap guys in India or be it the US guys, they really struggled to some extent. अब ये स्लाइड में समझने की कोशिश करो कि एक्चुअली में वॉल्यूम और वैल्यू में क्या गेम हुआ है यूएस में। तो अगर आप देखोगे कि
टीआरएक्स वॉल्यूम शेयर मतलब हर प्रिस्क्रिप्शन शेयर, मतलब डॉक्टर एक प्रिस्क्रिप्शन लेकर कितने प्रिस्क्रिप्शन आपके डिस्पेंस हुए आपके मॉलिक्यूल के लिए, ठीक है? व्हाट इज टीआरएक्स, सॉरी? प्रिस्क्रिप्शन आरएक्स प्रिस्क्रिप्शन बेसिकली। तो आज की डेट में 100 प्रिस्क्रिप्शन अगर यूएस में लिखी जा रही है तो इन 2015 22 प्रिस्क्रिप्शन वर बीइंग फिल्ड बाय द इंडियन प्लेयर्स, द इंडियन जेनरिक कंपनीज, ठीक है? वो जो प्रिस्क्रिप्शन है इन 5 years आज की डेट में ऑलमोस्ट 100 में से 35 आर बीइंग फिल्ड बाय द इंडियन जेनरिक कंपनी, एंड आई एम टॉकिंग अबाउट जस्ट टॉप 15। सो टॉप 15 जो इंडियन कंपनीज थी 2015 में वो 100 में से 22 प्रिस्क्रिप्शन फिल कर रही थी, आज की डेट में वो 100 में से 35 कर रही है। इसका मतलब हुआ कि आपका ऑलमोस्ट 13% वॉल्यूम शेयर गेन हुआ यूएस मार्केट, ठीक है? बट वैल्यू शेयर मतलब वैल्यू पर प्रिस्क्रिप्शन जो है, तो आपका कहने का मतलब है कि आज अगर 100 मेडिसिन बिकता है यूएस में, 100 प्रिस्क्रिप्शन, 100 100 प्रिस्क्रिप्शन सपोज सारे ड्रग्स के लिए जनरेट हुए, ठीक है ना, उसमें से 12 22 प्रिस्क्रिप्शंस इंडियन वालों ने फिल किए, मतलब उन्होंने उनके प्रोडक्ट यूज हुए 100 में से 22 में, 100 में से 22 इन 2015, आज की डेट में 100 में से 35 बाय द इंडियन गाइस अमंग बाय द टॉप 15 गाइस। तो आज की डेट में 1/3 ऑफ द प्रिस्क्रिप्शंस इन यूएस इज फ्रॉम इंडियन जेनेरिक प्लेयर्स। इट्स मच मोर फ्रॉम द इंडियन जेनेरिक प्लेयर्स, इट माइट बी समवेयर अराउंड 45 50 45% बट हमारे ओनली टॉप 15 इंडियन प्लेयर्स लिस्टेड प्लेयर्स की बात कर रहा हूं। गॉट इट, गॉट इट। और वैल्यू शेयर मतलब अगर $100 की दवाइयां $100 कमा रहे हैं ये लोग, तो $20 2015 में ये टॉप 15 कंपनी कमा रहे थे, आज की डेट में खाली $26 कमा रहे हैं, गॉट इट? जबकि आपका वॉल्यूम 22 से 35 गया लेकिन आपकी वैल्यू खाली 22 से 26 20 से 26 गई। तो Got it. इसका मतलब क्या हुआ कि आपका आप यू स्टार्टेड अर्निंग लेस पर प्रिस्क्रिप्शन, क्योंकि प्राइस इरोजन हो रहा था, यू वर अर्निंग फॉर द सेम वॉल्यूम, योर प्राइसेस वेंट डाउन एंड यू वर अर्निंग लेस पर प्रिस्क्रिप्शन। ट्रू ट्रू ट्रू। और इसी को अगर आप जो यूएस में तीन बड़े प्लेयर थे माइलैंड टेवा सैंडोस, ये तीनों को मिला के इनके पास ऑलमोस्ट 36% शेयर था इन 2015, जो कि बोलेंगे इंडियन प्लेयर्स के 22% था, वो 36 का 20 हो गया है और ये लोग 22 के 35 हो गए। तो लार्ज पार्ट ऑफ द वॉल्यूम हैज बीन वैकेटेड बाय सम ऑफ दीज बिग कंपनीज, टेवा माइलॉन एंड सैंडोज। तो उन्होंने डिसाइड किया भैया जो छोटी कमोडिटी मॉलिक्यूल्स हैं वहां पे मैं इंडियन प्लेयर के साथ कंपीट नहीं कर रहा हूँ, मेरे को मार्केट वैकेट करना, तो वो सब अपने प्रोडक्ट को पिल किए, मतलब मुझे नहीं बेचना, वो प्रोडक्ट ही नहीं बेचना, इतना इट डजंट मेक सेंस फॉर मी टू सेल दैट प्रोडक्ट। तो वो लोग क्या किए, वो लोग स्टार्टेड कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन देयर वैल्यू कि भैया मैं जो बेचू मेरे को वैल्यू तगड़ा कैप्चर हो। तो इसलिए अगर आप देखोगे इन टर्म्स ऑफ वैल्यू, पहले वो लोग 100 में से $44 कमा रहे थे, आज भी 40 कमा रहे हैं। तो भले ही उन्होंने 15% मतलब ऑलमोस्ट 14% मार्केट शेयर छोड़ दिया है, लेकिन उन्होंने वैल्यू शेयर 4% भी नहीं छोड़ा। तो बेसिकली क्या है, इंडियंस हैव गॉटन इन एंड टेकन अ लार्ज अमाउंट ऑफ वॉल्यूम शेयर इन मोर कमोडिटाइज मॉलिक्यूल्स। गॉट इट। एंड ऑफ कोर्स आई कैन सी दैट इट्स ओनली द इमर्जिंग 10 कंपनीज व्हिच हैव ग्रोन मोर एंड मोर स्ट्रॉन्गर कंपेयर्ड टू द टॉप 5 कंपनीज। या टॉप 5 कंपनीज हैव स्टैग्नेटेड अ बिट बिकॉज़ उनके जो एक आध मॉलिक्यूल थे जिसमें कि वो लोग बहुत पैसा कमा रहे थे उसमें और कंपटीटर आए, तो उनका क्या हुआ कि वो सेल्स नीचे गया, उन्होंने नया लॉन्च किया, वो दैट कुड ओनली फिल अप द लॉस्ट सेल्स बट इट कुड नॉट गिव देम ग्रोथ। सो अभिषेक, इन सम ऑफ दिस फार्मा कंपनीज इट्स बेटर टू हैव मोर एंड मोर यू नो बुके ऑफ प्रोडक्ट्स और जेनेरिक ब्रांड्स, और इज इट बेटर दैट यू नो यू हैव यू नो एक ही वर्टिकल है और एक ही वर्टिकल में आप ऐसे ग्रो करो जिसमें ज्यादा ब्रांड्स ना हो, ज्यादा कॉम्पिटिशन ना हो? यार आज नहीं तो कल कंपटीशन आएगा ही, तो इट्स बेटर दैट यू हैव अ ब्रॉडर बास्केट, इट ऑलवेज हेल्प्स बिकॉज़ यूएस मार्केट फॉर कंपनीज हैव टू बी लुक्ड एज अ बास्केट, अ पोर्टफोलियो बास्केट। मेरे पास 100 अप्रूवल है, आज के डेट में मैं 30-40 बेच रहा हूँ, ठीक है? जहां मेरे को पैसा नहीं बन रहा मॉलिक्यूल में बेचूंगा नहीं, क्योंकि 2-3 साल में कोई ना कोई मॉलिक्यूल में शॉर्टेज आ जाएगी, जब कोई ना कोई प्लेयर बाहर निकल जाएगा तब मैं लॉन्च करूंगा, मेरे को और पैसा मिलेगा। सही। So you have to look at your
your portfolio as a basket portfolio, rather than being very, very choosy about molecules out there. Got it. अब इसमें क्या हुआ ब्रदर, बिकॉज ये चैलेंजेस आए और सारे जो लार्ज कंपनीज है वो स्ट्रगल करने लगे, तो उन्होंने ऑब्वियसली अपना कॉस्ट कंट्रोल चालू किया. ठीक है, तो जहां वो R&D पहले 1 बिलियन के आसपास कर रहे थे, उसको प्रिटी मच स्टेबल रखा इन द लास्ट 5 years, द टॉप 5 guys. आप देखोगे R&D स्पेंड ऑफ द टॉप 5 companies हैज जस्ट ग्रोन बाय 1% इन द लास्ट 5 years. But the R&D spend of the top 10 emerging companies have grown at around 10%. So because these guys started feeling the heat, they tried to rationalize the cost. And when you start rationalizing cost, there is a pain period jahan pe aap realign karte ho apne cost structure ko market mein. And that is what we are saying, that a large part of that realignment for some of these large companies is also now behind us at this point of time. कैपेक्स स्पेंड उन्होंने दबा के स्ट्रीमलाइन किया. अगर आप देखोगे कैपेक्स ऑलमोस्ट FY17 में 14,000 crores 15,000 crore के आसपास ये टॉप 5 कंपनी कर रही थी, उन्होंने अब घटा के उसको ऑलमोस्ट 5,000 crore पे ले आए हैं FY20. बट टॉप द इमर्जिंग टॉप 10 कंटिन्यू टू काइंड ऑफ ग्रो द कैपेक्स. बट इन ऑल दिस बिजनेस रिक्वायर्स सिग्निफिकेंट R&D स्पेंड, इट रिक्वायर्स सिग्निफिकेंट कैपेक्स स्पेंड. A large part of that realignment of capex and R&D spend has now been done. I think the R&D productivity for some of these pharmaceutical companies has gone up significantly now. And when your cost structures get aligned and when the growth reverts now, aap suddenly dekhoge incremental sales jo aapka US mein hoga, uska large part of the gross profit seedha EBITDA pe jayega. To yahan se agar ye sari companies start growing back in US, suppose aaj ki date mein I'm taking a hypothetical example, company A ka $1 billion sales hai, ab usne sara R&D aur capex uska realign ho gaya, usko incrementally dalna nahi pad raha hai, to jab wo sales $1 billion se 1100 million pe jayegi, to jo $100 million hai uska agar suppose uska gross profit 60% hai, seedhe 60 million jaake EBITDA pe jayega, because aapka SG&A other cost mein utna ho chuka hai. तो लेवरेज बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, एंड दैट इज व्हाई यू नो एज इन द नेक्स्ट 2-3 years दिस साइकिल रिवर्ट्स बैक इन यूएस व्हिच इज नाउ स्टार्टिंग टू बिकम एविडेंट, यू विल सी कि ऑपरेटिंग लीवरेज बहुत तगड़ा आएगा सम ऑफ दीज कंपनीज में. तो जहां पे आप ROCs देख रहे थे, आप बोल रहे सन है, लुपिन है, यार के तो ROC 10-12% में गिर गए, जैसे यूएस में ग्रोथ आएगा आप सडनली देखोगे EBITDA एक्सेलरेशन इतना स्ट्रॉन्ग हुआ है कि आपका ROC एक्सेलरेशन 1-3 साल में डबल ट्रिपल हो जाता है. दूसरा, दिस डेटा इफ यू नो टेकन इट फ्रॉम IMS, वहां पे अगर आप देखेंगे कि इनका जो जेनरिक प्राइसिंग प्रेशर है, आप पिछले 2 साल आप देखोगे नेगेटिव, मतलब पहले था कि प्राइसिंग प्रेशर काफी था, अब ऑलमोस्ट फ्लैट हो गया. द प्राइसिंग प्रेशर हैज सिग्निफिकेंटली रिड्यूस्ड इन US एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, सो व्हिच इज आल्सो एडेड टू द फैक्ट दैट द बिजनेस पोर्टफोलियो हैज नाउ स्टार्टेड टू रीच दैट इक्विलिब्रियम फेज इन US बिफोर excesses are built, and excesses will possibly be built over the next 3-5 years whenever that happens. So how do you come to know, because abhi main jo samjhau ki 11 se leke 17 tak ya 16 17 tak, you know, there was a cycle when the generic prices were just moving one way upwards, and these guys benefited a lot, right? Put on capex jo bhi kiya, and of course as you said ki opportunities bahut aa rahi thi, bahut sare innovators the jinki medicines ja rahi thi bahar, opportunities that aap generics leke aao US mein, so all these guys, bigger guys were, you know, very happily making money, right? But then all those pressure points in terms of US pricing came in, US FDA became stronger, warning letters came in and all, and then jinka itna bada capex kiya tha, chahe unhone at the fag end of that 16-17 kiya ho, they got hit the most. ठीक है, सो इफ आई हैव टू नाउ सी कि बॉस वेदर अगेन दिस इज नॉट द एंड ऑफ द साइकिल, यू नो बिकॉज़ देयर इज ऑलवेज अ चांस दैट यू नो यू कैन, बिकॉज़ ऑल द पैरामीटर्स व्हाट यू सेड कि बॉस अभी भी 3.5-3.7% है, कुछ भी नहीं है, हमने देखा था 6-7% वेव, इज देयर एनीथिंग व्हाट यू ट्रैक टू अंडरस्टैंड कि अभी भी देयर इज अ लॉट ऑफ स्टीम लेफ्ट. सो एक तो ये आपने देखा यहाँ पे, अगर आप ट्रैक कर रहे हो तो उस मार्केट में दिख रहा है फ्रॉम IMS डेटा
कि प्राइसिंग प्रेशर ऑन द नेगेटिव साइड इज कंप्लीटली गॉन। मैं एक दूसरा इंडिकेटर यूज कर रहा हूँ इन टॉप 5 कंपनीज के लिए। ओके, मैंने क्या किया है, इन सारी कंपनियों का एनुअल सेल्स लिया मैंने, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अरविंदो का FY15 टू FY20, हाँ, अरविंदो का सेल्स इन FY15 वाज $776 मिलियन, FY20 में आप देखोगे 1.6 बिलियन डॉलर उसका US सेल्स, ठीक है। मैंने क्या किया, उस नंबर को मैंने डिवाइड किया टोटल नंबर ऑफ अप्रूव्ड ANDAs दैट अरविंदो हैज राइट नाउ। तो आप देखोगे अरविंदो वाज द कंपनी दैट वाज फोकसिंग मोर ऑन लाइक वॉल्यूम स्केल गेम, वो एक ऐसा प्राइसिंग पे नहीं खेल रहा था बहुत बड़ा। तो अगर आप देखोगे अरविंदो सेल पर ANDA अप्रूव्ड ANDA वाज अराउंड $4 मिलियन इन FY15, ठीक है। तो सॉरी, you have to explain what ANDA is, you know, for betterment of, you know. Virinder, ANDA is a file with the US FDA for a particular product. मैंने क्रोसिन को अगर US FDA में फाइल किया अप्रूवल के लिए, तो मैंने एक ANDA फाइल किया, abbreviated new drug application. उसको एक एक प्रोडक्ट का एक फाइल हमने किया, उसको बोलते हैं। तो सपोज आज के डेट में अरविंदो के 600 ANDA अप्रूव्ड हैं US में। So this is the US sales divided by the number of ANDAs, number of files what they have given as an application to US. Approved now. File ज़्यादा किया होगा, but already approved है ये. कितने सारे? ठीक है. That number will give you sales per approved ANDA basically. एक ANDA में per sales में कितना कर रहा हूँ? ठीक है. तो आप देखो अरविंदो का 4 million था, वो बड़ा stable ही रहा है 3.8, 3.2, 3.2 और 3.8, right? बट आप बाकी सब कंपनी जो स्ट्रगल की, डॉक्टर रेड्डीज, लुपिन, उनका उस समय सेल ऑलमोस्ट 8.5 था पर ANDA, और वो घट घट के अब 3.8, 2.9, 2.9. सो मैं अगर क्यूमुलेटिव सेल्स देखूं, क्यूमुलेटिव ऑफ टॉप 5 फार्मा कंपनीज विद क्यूमुलेटिव ANDAs अप्रूव्ड टिल डेट, अगर FY15 में वो 5.6 मिलियन पर ANDA था, वो घट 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 के 3.5 मिलियन आ गया, स्टेबलाइज होने लगा इस लेवल। तो मेरे को लगता है कि लार्ज पार्ट ऑफ दैट प्रेशर इज नाउ बिहाइंड अस, इट्स स्टेबलाइज्ड। आप सेल्स देखो तो लोग 2 साल से स्टेबल होके अब इंक्रीमेंटल ग्रोथ आने चालू हो गई फॉर अ लॉट ऑफ दीज लार्ज कैप फार्मा कंपनीज एज वेल। सो वी आर लार्जली बिहाइंड दैट पेन पॉइंट। अब यहां से अगर आपके 2-3 प्रोडक्ट एड हो गए जो कि 100, 200, 300 मिलियन डॉलर सेल दे रहे हैं पर स्टफ, देन उसमें इंक्रीमेंटल कॉम्पिटिशन आएगा, तो यू विल हैव द सेम प्रेशर पॉसिबली 3-4 years डाउन द लाइन। बट द चैलेंज इज in the meanwhile you will make a hell lot of money. God, I like the language hell lot of money, you know, with some of these companies. This is only showing you ki matlab yaar the cost of doing business in US FDA ne increase kar diya hai, uska ye matlab bhi hai ki ab serious player hi bach rahe hain, matlab ye nahi ki simply koi molecule file karna hai to file kar hi dena, you need to see the economics of that molecule, because ek ANDA file kar rahe ho us filing cost is high, एक फैसिलिटी तुम्हारे पास 20 से ज्यादा ऊपर ANDA है, तुमको FDA कोई हर साल $1.5 मिलियन देना पड़ेगा। सो आप खाली फाइल करने के लिए फाइल नहीं कर सकते, यू नीड टू बी श्योर दैट यू गोइंग टू मेक डिसेंट अमाउंट ऑफ मनी इन दिस मॉलिक्यूल, बिकॉज यू हैव सम एज, यू हैव कॉस्ट प्रोसेस ऑफ समथिंग, सो द कॉस्ट ऑफ बिजनेस इज डूइंग हैज गॉन अप, एंड सेकेंडली कंप्लायंस स्टिल रिमेन्स अ वेरी बिग एंट्री बैरियर। अभी भी US में ऑलमोस्ट 29 फैसिलिटीज गॉट वार्निंग लेटर और OAI इन 2019. India almost 18 facilities got it. So the cost of doing business in US has gone up, and hence it is also having a negative impact per se, or a positive impact on competition to some extent. अब आपको मेरे जो हमने बात किया था कि इंडियन का वॉल्यूम शेयर तो 35% पे पहुंच गया था टॉप 15 प्लेयर का, बट वैल्यू शेयर 26% था, बिकॉज आप मोर कमोडाइज प्रोडक्ट में थे, ठीक है। नाउ दिस वॉल्यूम एंड वैल्यू शेयर टू कैच अप करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा यू हैव टू गेट इनटू डिफिकल्ट मॉलिक्यूल्स, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स, सम अमाउंट ऑफ आईपी अगर आप ला सकते हो कि भाई आपने भी ट्रायल्स किया, आपने अप्रूवल लिया FDA से, और आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आपको मेक्स यू द ओनली सोल प्लेयर इन द मार्केट। सो दिस एवोल्यूशन इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर एनी फार्मा कंपनी, एंड यही एवोल्यूशन में एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम सन फार्मा फंसा हुआ है। Whether it will succeed or not, only time will tell.
But son has taken a conscious call. He now I want to become a I want to transition in US into a specialty slash innovative player. जहां मेरे मॉलिक्यूल भी ब्रांड की तरह बिके यूएस में जैसे मैं इंडिया में बेच रहा हूं. Got it. अब आप जब ब्रांड की तरह यूएस में बेचना चाहेंगे तो आपको उसके लिए सेल्स फोर्स खड़ा करना पड़ेगा वहां पे. ब्रांड करने के लिए आपको मॉलिक्यूल ढूंढना पड़ेगा जो कि इनोवेटिव हो, काम करता हो, इफेक्टिव करता हो. उसके लिए आपको पैसा लगेगा कि आप ट्रायल्स करोगे. उसके लिए आपको कोई खरीदना पड़ेगा कोई मॉलिक्यूल. सो द पॉइंट इज कि सन इज गोइंग थ्रू दैट इन्वेस्टमेंट फेज. And ये investment phase has its costs on the return ratios, has its costs on the P&L. So if Sun is today losing almost like $100 to $150 million annually just on the specialty franchise, उसको P&L से जाना पड़ेगा. उसके कारण उसका India business का भी जो consolidated में दिखेगा numbers नीचे दिखेंगे, margin नीचे ही दिखेगा. Yes. लेकिन जैसे जैसे अगर सक्सेस मिलती है and whether you will get or success or not, for that you have to do look at each of the molecules that they are working on. I'm not making comment on that. But if they get a success, then क्या होगा कि आपका leverage बहुत strong होगा, क्योंकि पहला $120 million का gross profit आपका पहला loss ही कम कर दे. फिर तो आप बोलते हो कि जो branded generics business India में हो रहा है, वही रेप्लिकेट करने की कोशिश कुछ प्लेस कर रहे हैं, उसमें से सन एक है. तो दे डोंट वांट टू गो इनटू अ जेनेरिक मार्केट इन द यूएस, बट दे वांट टू क्रिएट यू नो देयर ब्रांडेड जेनेरिक प्रोडक्ट्स और ब्रांडेड प्रोडक्ट्स व्हिच इज द सेम काइंड ऑफ मार्जिन्स और आरओसीस व्हाट दे एंजॉय इन इंडियन मार्केट्स, राइट? एग्जैक्टली, दैट इज व्हाट द इंटेंट इज. बट दिस ट्रांजिशन इज अ वेरी डिफिकल्ट स्टफ. इफ दे डू एंड दे सक्सीड, दे विल एंड अप बिकमिंग अ very valuable company in a shorter span, but it takes a time. ये एक simple मैं आपको example दे रहा हूँ कि आप अगर US market में products को तीन category में divide कर लो, ठीक है? एक तो हो गया pure generic जो Indians बेच रहे हैं, plus उसी generic में थोड़ा complexity high है, be it because of manufacturing or intellectual property or patents, वो generic complex पे cover हो जाते हैं. फिर देन देयर आर सर्टेन प्रोडक्ट्स जिसमें कि आप कुछ इंक्रीमेंटल इनोवेशन करते हो. इंक्रीमेंटल इनोवेशन मतलब क्या हुआ कि ये मॉलिक्यूल ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, आपने क्या किया, आपने एक स्पेशल फॉर्मुलेशन बना दिया जिसके कारण आपकी दो टाइम की जगह एक ही टाइम आपको मॉलिक्यूल करना पड़ रहा है, तो उससे कंप्लायंस बढ़ गई है, या आपने एक ऐसा फॉर्मुलेशन बना दिया जिससे कि इफेक्टिवनेस बढ़ गई है, उसको इंक्रीमेंटल इनोवेशन बोलते हैं. और तीसरा होता है कंप्लीटली नॉन मॉलिक्यूल, मतलब न्यू एंटिटी आपने निकाल दिया, कंप्लीट न्यू मॉलिक्यूल को इनोवेशन कर दिया. तो अगर आप देखोगे 2015 से 2018, इन तीन साल में जितने भी प्रोडक्ट, सपोज 100 प्रोडक्ट्स अप्रूव हुए थे यूएस में, उसमें से 65 प्रोडक्ट तो न्यू मॉलिक्यूलर एंटिटीज वाले थे, ठीक है? 8 से 10 आपके इंक्रीमेंटल इनोवेशन वाले थे और 25 थे वो कॉम्प्लेक्स जेनरिक्स इंक्लूडिंग जेनरिक्स वाले थे. इसमें अगर आप देखोगे तो इंडियन प्लेयर्स का बहुत हाई कंपोनेंट है इन द जेनरिक पार्ट एंड कॉम्प्लेक्स जेनरिक साइड. दे स्टार्टेड गेनिंग द यू नो गेनिंग एन एज देयर, दे आर मूविंग अप द वैल्यू चेन. बट अभी इन दैट इंक्रीमेंटल इनोवेशन पीस और न्यू मॉलिक्यूलर एंटिटी पीस में आप बहुत पीछे हैं. एग्जैक्टली, बट ट्रांजिशनिंग एंड मेकिंग इट बिग इन दीज टू कॉम्पोनेंट्स विल रिक्वायर सिग्निफिकेंट इन्वेस्टमेंट्स. व्हेन यू आर मेकिंग दोज इन्वेस्टमेंट्स इन दोज ईयर्स, your return ratios will go down, your margins will go down, and you will be made to look like a fool. Yeah. उस समय लोग ये बात करेंगे कि आप मिस्टर एक्स प्रमोटर को देखो, उसने कहां से कहां कर दिया मार्केट कैप को, और मिस्टर सांगवी को देखो, उसने वहां से वहीं रह गया. बट एक दिन जहां सक्सेस पाएगा उस दिन वो लोग उनकी गाना गाने लगेंगे. सो हियर द प्रमोटर्स कन्विक्शन इन हिज केपेबिलिटी that he will be able to deliver that transition for his organization extremely important. And market result ko salaam karta hai, jab tak result nahi milega tab tak tumhe gaali padegi. Wo jisse maine aap log pehla discussion kiya tha, biosimilars was then such a big thing. Yeah. People used to scorn it. And us samay possibly madam ko gaali pad rahi thi. So that is the transition that you have to go through. But theek hai yaar, because that is the difference between promoters and investors, right? Exactly. और यू नो होता है ये सब कुछ.
But I think you know, these guys are doing fabulous job. You know, you're right in terms of, you know, that some of these promoters or entities, you know, what they think, and if they're able to make something like this, you know, as you said, the number of innovations into that field was less than 1%, you know, that's a telling data. You know, the new molecular entities was less than 1%, you know, coming from India, and 72% from the US, you know, amazing. So we have completed, Virender, two big components. No, very good. I honestly, Bagi, आपने जिस कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स को जितनी सिंपल भाषा में अभी तक समझाया है, whether it's domestic or US generics, I think, you know, for me, it is a master class in pharma. और बहुत चीजें सीखे हैं इसमें. I have learned a lot. You know, first of all, thank you so much. बहुत चीजें जरूरी है. Almost एक घंटा हो गया, मुझे मालूम भी नहीं चला है. But I think these are explained in a very beautiful way, and not only covering Indian markets, but global, you know, perspective as well. I'll try to expedite it faster. The third component there, which is also now in vogue, बहुत लोग API CRAMS के बारे में बात करते हैं. API, CDMO, CRAMS, Turan, you know, ये segment है, हम लोग इसमें बहुत लोग research कर चुके हैं, तो मैं जल्दी खत्म करूंगा इसको. इसका just to bring the picture, this is contributing currently only 15% of the top line. वो 2.36 lakhs crores में से ये API और custom research manufacturing services all put together 35,000 crore ka top line kar at this point of time. ठीक है, इसको मैं दो सेगमेंट में बांट रहा हूँ Virender. अभिषेक, आप शुरू होने से पहले ये API, CDMO, CRAMS, ये अलग अलग नाम है और अलग अलग सब सुनते रहते हैं, आप प्लीज एक बार समझा दीजिए कि इन सब में फर्क क्या होता है. Virender, आप चाय पीते हो? ऑफ कोर्स पीते हैं, मैं चाय में मंगाने का बाकी है. तो चाय के अंदर में चाय पत्ती है जो दूध को चाय बनाती है, राइट? तो जो चाय पत्ती है वो किसी भी फार्मा, उस तरह से आप API को समझ लो, वो चाय पत्ती है चाय की. द इंग्रेडिएंट विच कन्वर्ट्स मिल्क इनटू अ टी इज द चाय पत्ती, राइट? सो द इंग्रेडिएंट दैट कन्वर्ट्स अ प्लेन प्लेसिबो इनटू अ ड्रग, मतलब दैट इज द API, द एक्चुअल इंग्रेडिएंट विच कॉजेज द इफेक्टिवनेस एंड विच इज दैट इज कॉल्ड API. ठीक है, सो API इज द की इंग्रेडिएंट ऑफ अ फार्मा. चाय पत्ती बोला मैंने, चूर्ण की तरह समझाया था. अब क्या है कि CRAMS, CDMO, CD, CRO क्या है? तो अगर आप देखोगे, एक फार्मा प्रोडक्ट को मार्केट में लाने के लिए एक लाइफ साइकिल होती है, which can run into 8 to 10 years or 12 years, you never know. ठीक है, तो सबसे पहले जब आप इनोवेशन कर रहे हो तो आप क्या करोगे, आप जाके पहले ढूंढोगे, भैया मैं टारगेट आइडेंटिफाई करूंगा कि कहां पे मुझे अटैक करना है और किस चीज से आइडेंटिफाई अटैक करना है. तो टारगेट आइडेंटिफिकेशन और लीड आइडेंटिफिकेशन के लिए आप बहुत सारे मॉडल्स रन करते हो रिसर्च लैब्स में टू आइडेंटिफाई कि मैं किस मॉलिक्यूल को आगे बढ़ाऊं. तो हजारों मॉलिक्यूल्स में से फिर आप एक दो लीड बना के आते हो, तो लीड मॉलिक्यूल करते हो और फिर आप लीड सिलेक्शन करते हो. ये जो पूरा प्रोसेस है वेर यू आइडेंटिफाइंग among thousands and lakhs of molecule to take which molecule forward is the discovery phase, jahan pe ki aap discover kar rahe ho ki molecule ko kya karna. ab aapne discover kar liya ki ye molecule ko main aage badhaunga, to uske pehle aap kya karoge, kuch pre clinical studies karoge. usme kya karoge, aap us molecule ko jaake animal mein test karoge ki bhaiya animal ko de raha hu to ye effective hai ya nahi hai, isse koi safety issues to nahi aa rahe. fir aap clinical study chalu karoge. clinical study kya hai ki aap आदमी में फुली टेस्ट कर लो, वो भी क्लिनिकल स्टडी तीन फेज में करोगे आप. पहले फेज वन में आप हेल्दी इंडिविजुअल्स को 50-60 को देखे देखोगे कि कुछ नहीं होता है. फिर एक फेज टू आता है जिसमें कि आप 200-300 लोगों को देख के देखोगे जो उस दीवानी से भ्रष्ट है कि भैया आपको ये इफेक्टिव भी हो रहा है या नहीं हो रहा और ये सेफ है कि नहीं है. फिर आप एक फेज थ्री में जाते हो जहां की आप एक फुल फ्लेज्ड ट्रायल करते हो. तो ये जो क्लिनिकल डेवलपमेंट फेज होता है जहां की आप एनिमल से लेके फेज थ्री ट्रायल तक, इसको हम लोग क्लिनिकल डेवलपमेंट फेज बोलते हैं. ओके, और फिर वो फेज थ्री ट्रायल कंप्लीट करने के बाद आप FDA में फाइल करते हो पूरी फाइल बना के, हमने ये किया, ये बेनिफिट्स आए, ये एफिकेसी थी, आप इसको अप्रूव करें. सो दिस इज द एंटायर डेवलपमेंट फेज. जब FDA अप्रूव कर देता है आफ्टर फाइलिंग द फाइल, आप उसको जाके कमर्शलाइज करते हो, वो कमर्शलाइजेशन फेज. ठीक है,
तो जो सीआरओ होते हैं उनको हम कुछ नहीं बोलते, कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं। उसका मतलब क्या हुआ कि ये जो डिस्कवरी फेज है, टारगेट आइडेंटिफिकेशन और लीड आइडेंटिफिकेशन जो फेज है, उसमें वो आपको सपोर्ट कर रहा है। Got it. So that is the first part only. जो सर डिस्कवरी में होते हैं, that is CRO. डिस्कवरी कस्टम रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन सीआरओ, जो कि डेवलपमेंट फेज में हेल्प कर रहा है, दैट इज प्री क्लिनिकल स्टडीज कर रहा है और ह्यूमन में स्टडीज कर रहा है, उसको सीडी बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट डेवलपमेंट। Got it. और जो जाके इवेंट और फिर इवेंचुअली मैन्युफैक्चर करके आपको वो ड्रग दे रहा है टू सेल इन द मार्केट, उसको कॉन्ट्रैक्ट सीएमओ बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशंस। तो डिस्कवरी में सीआरओ होता है, सीडी होता है और सीएमओ होता है, राइट? अगर कोई प्लेयर है जो कि डेवलपमेंट भी कर रहा है और कमर्शलाइजेशन भी हेल्प कर रहा है, तो सीडी प्लस सीओ, सीडीएमओ बोलते हैं उसको, कॉन्ट्रैक्ट डेवलपमेंट भी करता है आपके साथ और आपको मैन्युफैक्चर करके भी देता है मॉलिक्यूल, ठीक है? और जो आदमी एंड टू एंड काम कर रहा है, या जो कंपनी एंड टू मतलब डिस्कवरी से लेके कमर्शलाइजेशन तक काम कर रही है, उसको हम लोग क्रैम्स में ले लेते हैं, कस्टम रिसर्च एज वेल एज डेवलपमेंट एज वेल एज मैन्युफैक्चरिंग। क्योंकि आपने पूरा लाइफ साइकिल जो है उसको तीन पार्ट में बांट दिया, एक होता है डिस्कवरी, डेवलपमेंट, फिर कमर्शियलाइजेशन, ठीक है ना? उस तरीके से ये अलग अलग नाम है एज पर द फंक्शंस व्हाट दे डू। एग्जैक्टली। और जो सब कुछ कर रहा है एंड टू एंड, उसको एक वर्ड यूज करते हैं, क्रैम्स, कस्टम रिसर्च एंड मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज। गॉट इट, गॉट इट, गॉट इट। और एपीआई हमारा कहां पे आता है? एपीआई तो मतलब क्लिनिकल वन, ये सर्विसेज है सारी। आप एपीआई में भी ये सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो या फॉर्मुलेशन भी प्रोवाइड कर सकते हो। एपीआई तो हर ड्रग का एक इंग्रेडिएंट होना ही है हर जगह में। जो क्रैम्स है वो क्रैम्स है बिकॉज यू आर ईदर यू आर प्रोवाइडिंग सर्विसेज ड्यूरिंग द एपीआई डेवलपमेंट, ड्यूरिंग द फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट और ड्यूरिंग द डिस्कवरी डेवलपमेंट। नहीं अभिषेक, ये थोड़ा सा सिंप्लीफाई कीजिए हमारे व्यूअर्स के लिए कि ये एपीआई एंड फॉर्मुलेशन आपने लिया। अब इफ यू कैन कम बैक टू दैट स्लाइड, सो वी अंडरस्टूड दैट द एंटायर लाइफ साइकिल, राइट? जहां पे आपने बोला कि अगर पूरे का पूरा काम कर रहा है वो क्रैब्स है, अगर सिर्फ डिस्कवरी कर रहा है तो सीआरओ है, अगर वो डेवलपमेंट से कमर्शियलाइजेशन कर रहा है तो वो सीडीएमओ है। सो नाउ वेयर डज द एपीआई एंड फॉर्मुलेशन फिट इन? यार देखो, यहीं पे पहले जो एपीआई है बिकॉज इंग्रेडिएंट तो यहीं पे फाइनलाइज हो जाएगा। तो आपने समझ लिया कि चाय पत्ती आपने यहाँ पे ढूंढ ली, ठीक है? फॉर्मुलेशन में आप चाय कैसे बनाओगे, कितना दूध डालोगे, कितना पानी डालोगे और कितना चाय पत्ती डालोगे जिससे कि एक ऐसा स्टेबल सा चाय बन जाए जो इस वक्त खराब नहीं हो जाएगा। तो ये फॉर्मुलेशन हो गया। तो द इंटायर एपीआई एंड फॉर्मुलेशन हैज टू बी फाइनली आइडेंटिफाइड एंड अराइव्ड एट बाय द प्री क्लिनिकल एनिमल स्टेज, बिकॉज दैट्स द टाइम व्हेन आप फॉर्मुलेशन के स्टेज में आप देना चालू कर देते हो। जब दवाई बनानी है तो दवाई बनाने से पहले आपको मालूम होना चाहिए कि एपीआई कौन सी है और फॉर्मुलेशन प्रोसेस क्या है। इंजेक्शन के फॉर्म में दूं, अब इंजेक्शन के फॉर्म में दूं तो क्या क्या ऐड करूं कि एपीआई स्टेबल रहे, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे स्टेबल रहे 2 साल तक, खराब ना हो जाए, तो वो फॉर्मुलेशन किस तरह से बेटर एब्जॉर्ब होगा ब्लड में। तो उस एपीआई को डिलीवर करने के लिए विद इन द बॉडी इज अ फॉर्मुलेशन इज रिक्वायर्ड, एंड दैट फॉर्मुलेशन कैन बी इन अ फॉर्म ऑफ अ टैबलेट, अ कैप्सूल और अ ऑइंटमेंट और व्हाटएवर फॉर्मेट दैट यू माइट टेक। सो कहने का मतलब है कि दवाई हुआ, टैबलेट हुआ, इंजेक्शन हुआ, लिक्विड हुआ, दोस आर द एंड प्रोडक्ट व्हिच इज द फॉर्मुलेशन। एग्जैक्टली, द एंड प्रोडक्ट इज द फॉर्मुलेशन। अब जैसे उसके पीछे जाता है चाय पत्ती होती है जैसे आप बोल रहे हो, दैट इज द एपीआई। फॉर एग्जाम्पल क्रोसिन के केस में पैरासिटामोल जो है वो एपीआई है, ठीक है? पैरासिटामोल जो है जो मेन इंग्रेडिएंट है सपोज पैरासिटामोल का, अब उसी एपीआई को आपने टैबलेट के फॉर्म में क्रोसिन दे दिया है। कुछ लोग क्रोसिन का इंजेक्शन भी दे सकते हैं शायद, क्योंकि पैरासिटामोल को एक इंजेक्टेबल फॉर्म में दे सकते हैं, बस फॉर्मुलेशन आपने इंजेक्टेबल फॉर्म में बनाया है। सुपर। हाँ, सो हियर both the APIs and the cramps companies or the API segment of the business is around 35,000 crores for the listed 55 companies at this point of time, ठीक है? अगर आप इसमें देखो कि मैंने क्या किया है कि API revenues को और cramps revenues को separate कर दिया, ठीक है? तो जो cramps revenue है, जो services या CDMO type की revenue है, custom synthesis type की revenue, वो आपको right side में दिख रही है। तो DVs जो है वो almost
2,200 करोड़ का कस्टम सिंथेसिस का धंधा किया था उसने FY 20 में, और H1 में आप देखोगे FY 21 में ऑलरेडी 1,700 करोड़ के आसपास कर चुका है, ठीक है। तो डिवीज, सिंजीन, डिशमन, हाइकल, इन सब का जो क्रैम्स रेवेन्यू है उन सबको मैंने इस टेबल में टोटल डाउन कर दिया, ठीक है। दैट कम्स टू समवेयर अराउंड 4,600 करोड़ फॉर H1 FY 21, ठीक है। अगर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड मैंने सारी उन्हीं कंपनियों की और कुछ अपने भी है सबकी API कंपनीज की API रेवेन्यू टोटल कर दिया, तो जैसे डीवीज का है उसका API रेवेन्यू कुछ 1,721 करोड़ है, एंड देन रेड्डी हो गया, सन फार्म हो गया, सबका मैंने वहां पे API रेवेन्यू एग्रीगेट कर लिया है। सो देन API एंड क्राफ्ट रेवेन्यू पुट टुगेदर जो मैं बोला था 35,000 करोड़ यहाँ पे आता है। अब आप देखोगे ये जो पूरा सेगमेंट का है उसका 3/4 ऑफ द रेवेन्यू इज कमिंग फ्रॉम API एंड ओनली 1/4 ऑफ द रेवेन्यूज इज कमिंग फ्रॉम क्रैप्स, ठीक है। डिवीज हैज नाउ क्रॉस्ड ऑरबिंदो का API रेवेन्यू ऑल्सो स्टैंडिंग। सो अब क्या है कि आप एक API कंपनी दो तरह का एवोल्यूशन कर सकती है, एक तो है कि मैं फोकस करूंगा API में ही या फिर पॉसिबली क्रैम्स में जहां पे कि मैं API डेवलपमेंट में ही हेल्प कर रहा हूं, राइट। दूसरा तरीका है कि मैं पहले तो API बनाता था लेकिन अब मैं फॉर्मुलेशन में चला जाऊंगा, तो मैंने उस फॉर्मुलेशन जो सो ऑरबिंदो, लॉरस, ये सब API प्लेयर्स थे बट इवेंचुअली वो अपना फॉर्मुलेशन बना के फॉर्मुलेशन की तरफ बढ़ गए। तो अगर आप इधर देखोगे सर, पैरासिटामोल बनाते थे अभी क्रोसिन बनाने में, हां मतलब पूरा फॉर्मुलेशन बना के क्रोसिन बना के बेच रहे हैं, एग्जैक्टली। तो अगर आप देखोगे एवोल्यूशन ऑफ दीज API कंपनीज, इट कैन हैपन इन ईदर वर्टिकल इंटीग्रेशन जहां पे कि फॉर एग्जांपल लेट्स टेक लॉरस। लॉरस FY 10 में 100% रेवेन्यू उसकी API से आती थी, ठीक है। आज के डेट में FY 20 में 30% रेवेन्यू फॉर्मुलेशन से आ रही है और 70% API से आ रही है। इनफैक्ट FY 21 में तो ऑलमोस्ट 50% के आसपास हो गया होगा। ग्रैन्यूल सिमिलरली पहले 78% आता था API से, अब खाली 48 पड़ा है, फॉर्मुलेशन बढ़ गया। सो आई एम नॉट सेइंग इट्स अ राइट और रॉन्ग, बट यू कैन ईदर वर्टिकली इंटीग्रेट योर सेल्फ इन बिकमिंग अ फॉर्मुलेशन प्लेयर और यू कैन जस्ट बी अ API कंपनी and get into custom synthesis and cramps. I think if you are a focused API player and a company which is evolving into the cramp side of the business for the API part of the business, there's going to be a lot of demand for such focused players going forward. नहीं नहीं sorry, तो आपने बोला API formulation को मैं समझ गया, now आपने custom synthesis का नाम लिया, ठीक है ना, please वो समझाइए। Cramps basically वही custom synthesis का क्या मतलब है, cramps मतलब किसी cramps means that you do entire end to end, right? Exactly. So suppose मेरी कंपनी विरेंदर, मैं आज आपके लिए एक मॉलिक्यूल बना रहा हूं, ठीक है। उस मॉलिक्यूल का IP और सारे राइट्स आपके पास ही है, मैं खाली आपको हेल्प कर रहा हूं और आपको मदद कर रहा हूं, तो मैं वो उसके राइट्स मेरे नहीं है, वो आपके ही राइट्स हैं, तो मैं उसको कस्टम सिंथेसिस बोलूंगा कि आपके लिए मैं मदद कर रहा हूं, बीट ऑन द रिसर्च साइड, बीट ऑन द मैन्युफैक्चरिंग साइड, बीट making commercial size में, but I am doing it for your molecule. I am not doing it for my molecule. But if I do everything for myself, which तो फिर वो तो आप API player हो गए और फिर आप formulation में आगे अपने लिए बढ़ो। Services मतलब intellectual property किसका है? वो intellectual property GSK का है। मैं उसको बना के दे रहा हूँ, तो मैं एक service provider हूँ। Got it. So custom synthesis में आप एक service provider हैं। आपका वो जो चीज आप बना रहे हैं उसकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आपकी नहीं है। अभिषेक भाई, यू कैन हैव वाटर, ओके, वी कैन स्टॉप फॉर अ मिनट, दैट्स ओके। नो, इट्स परफेक्टली फाइन, वी जस्ट लेफ्ट फॉर 2-3 स्लाइड्स, थैंक यू। सो हु आर द प्लेयर्स हु आर एंड टू एंड, लाइक यू नो, API फॉर्मुलेशन क्रैम, राइट? इज दिस द स्टेज व्हिच इज गुड कि आप पहले API बनाओगे, फिर आप फॉर्मुलेशन बनाओगे और फिर पूरे का पूरा यू नो कस्टम सिंथेसिस या क्रैम्स में होके नहीं हो? नहीं नहीं, API से आप फॉर्मुलेशन बना रहे हो और अपने मॉलिक्यूल्स बेच रहे हो, तो आप इवेंचुअली एक ऑरबिंदो या सन की तरह या लॉरस की तरह यू आर ट्राइंग टू वर्टिकली इंटीग्रेट इनटू अ फुल फ्लेज्ड एंड टू एंड फार्मा कंपनी। एग्जैक्टली, मैं खुद रिसर्च करूंगा, मैं खुद API बनाऊंगा, उस API को फॉर्मुलेशन में कन्वर्ट करूंगा और मैं B2C जाके बेचूंगा, अपना प्रोडक्ट कंज्यूमर को बेचूंगा, राइट? दैट इज सन और व्हाटएवर, यू नो, दैट इज एवोल्यूशन ऑन दिस साइड। डीवीज की तरह है कि भाई मैं API बनाऊंगा और मैं
एपीआई कस्टम सिंथेसिस करके मैं जीएसके या मॉक के लिए मैं बनाऊंगा, बट मैं फॉर्मुलेशन उसका नहीं बनाऊंगा। मतलब वो डीबीस पैरासिटामोल बनाता है, क्रोसिन नहीं बनाता? यस नहीं बना। कॉर्डेट सर, सर अगर आप ये सेगमेंट देखोगे और इसमें करीब करीब 15 कंपनी के आसपास हैं, अगर जैसे लास्ट टेबल में हमने देखा था, दिस कंपनीज हैव ग्रोन एट ऑलमोस्ट 20% सीएजीआर इन द लास्ट 10 इयर्स। 5 ईयर में 18%, 3 ईयर में 20%। इनका मार्केट कैप 30% से कंपाउंड किया है इन 10 इयर्स टाइम। यस, सो दिस इज अ स्पेस वेयर फोकस एंड रिलेशनशिप बिल्डिंग इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। सो इफ यू आर एबल टू बिल्ड दैट, देन दिस इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग स्पेस टू बी इन। अब मैं इसको दो सेगमेंट में बांट रहा हूं। पहले मैं एपीआई के बारे में बात करता हूं, ठीक है? तो जो ग्लोबल एपीआई मार्केट है वीरेंद्र, दैट्स क्लोज टू अराउंड $180 billion एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। उस $180 billion में कैप्टिव डोमेस्टिक कंजम्पशन जो होता है वो 100 बिलियन 105 बिलियन के आसपास है, और एक्सपोर्ट जो हो रहा है वो कुछ 75 बिलियन के आसपास हो रहा है। ये जो एक्सपोर्ट सेगमेंट है इसमें इंडिया का जो शेयर होगा वो 5% भी नहीं आज के डेट में, $4 billion के आसपास है। और जो चाइना है वो ऑलमोस्ट 20-25 billion dollars के रेंज में बैठा हुआ है, ठीक है? अगर आप बल्क का एपीआई एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स इंडिया का देखोगे लास्ट 10 इयर्स के हिस्ट्री में, तो एक्सपोर्ट्स आपके प्रिटी स्टैग्नेंट रहे हैं एपीआई में। 3.5 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट आप FY10 में भी करते थे, और FY20 में भी आप उसी रेंज में 3.8-3.9-3.5 के जोन में। तो आपका क्या है, आपका एपीआई का एक्सपोर्ट्स इंडिया से उतना बढ़ा नहीं है, बट जो आप एपीआई इंपोर्ट कर रहे हो, आप 2 बिलियन के आसपास एपीआई इंपोर्ट करते थे एफआई 10 में, आज की डेट में आप ऑलमोस्ट 3.5 बिलियन डॉलर्स का एपीआई इंपोर्ट कर रहे हो। ऐसे क्यों, व्हाई? उसमें क्या हुआ कि एज द इंडियन प्लेयर्स ग्रेजुएटेड इनटू मेकिंग फॉर्मुलेशंस, ओके, दे लेट द API field to be dominated by other players to some extent. जैसे for example China में क्या हुआ, China के government ने उठ के बोला कि भैया तुम pollution की चिंता मत करो, तुम molecule बनाओ। अगर तुम pollution की चिंता नहीं कर रहे हो तो तुम्हारा molecule बनाना almost 20% 30% cheaper हो जाता है। China में government ने क्या बोला, भैया मैं तुम्हारे लिए बड़े सारे park बना देता हूँ जहाँ पे कि तुम common infrastructure share कर सकते हो। तो suddenly China supported so much on making these basic APIs that the Chinese player became very competitive. बोला यहाँ पे भैया यार हम ले लेते हैं चाइना से ही, हमें तो एंड प्रोडक्ट बेचना है, चाइना से उठा लो माल, सस्ता ही मिल रहा है। So to some extent the Indians just let it, this part of the business stay where it is. Got it. But the new geopolitical tension that has emerged, okay? And in China also in the last 2-4 years, now Chinese are also being forced to take control of the pollution, zero liquid discharge facility डालो, तो वो सब जो cost arbitrage था China का वो थोड़ा-थोड़ा कम होना चालू हो गया। दूसरा, अब Indian government has also become sensitive, तो आपने नई policy सुनी होगी जो government ने launch की PLI की, उसमें government भी बोल रहा है कि भैया मैं 3 bulk drug park बनाने वाला हूँ। तो बट अभिषेक, मेरा एक बेसिक क्वेश्चन है कि ये API companies में इतना growth जो हमने देखा है last 1-2 साल में, so you are saying export mein itna drive, export was not the major driver, right? And even we are importing more, so the entire consumption of this is domestic only. Nahi, thoda to export hi bada hai, but see the growth will come both from import substitution and exports. Okay. But actually kya hua hai last 2-3 saal mein ki do China ki bahut sari facilities band ho gayi thi because they were being forced to get the pollution under control. Agree. Okay. अब क्या है कि गिवन इन द लास्ट 2-3 इयर्स द वर्ल्ड हैज आल्सो स्टार्टेड टू रियलाइज, अभी कोविड का इंपैक्ट आया, उससे एक मेजर शॉक आया, पीपल हैव स्टार्टेड टू अंडरस्टैंड दैट देयर हैज टू बी अ चाइना प्लस वन और चाइना प्लस टू स्ट्रेटजी। मैं सारा एक ही जगह से नहीं कर सकता मैं इंपोर्ट, तो देयर इज इंक्रीमेंटल डिमांड कमिंग वेयर पीपल आर सेइंग कि भैया ठीक है मैं नहीं समझ रहा हूँ कि मैं सारा मूव कर दूंगा, बट हर एक मॉलिक्यूल का मेरे पास ऑल्टरनेटिव सोर्स भी होना चाहिए। Got it.
And that is where I think that the government has also woken up to the fact and they are putting up certain... We are still about 4%, right? We are nowhere, right? कुछ भी नहीं हुआ अभी तक हमारा हमारा तो कुछ नहीं है तुम देख लो ना मतलब 22 का 4 बिलियन के आसपास है अगर 10-20% की चाइना का हमने मार्केट ले लिया तो हमारा एपीआई इंडस्ट्री डबल हो जाएगा ऑन द एक्सपोर्ट साइड एंड बिकॉज यू मेक द डोमेस्टिक गाइस कॉम्पिटेंट तो आप जो आज की रेट में 4 बिलियन डॉलर का इम्पोर्ट कर रहे हो वो 60-70% ऑलमोस्ट 2.8-3 बिलियन डॉलर चाइना से आ रहा है वहां से भी अगर आपने आधा कर दिया तो मतलब 20-30% का ग्रोथ जस्ट फ्रॉम इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन आ जाएगा So there is definitely a lot of scope in this industry to grow, okay. And I think the stars are not aligning, and there is the geopolitical tension that has emerged, and the risk globally that the clients are seeing now is forcing them to look at alternative sources as well. और ऐसा नहीं है कि हमारे पास enablers नहीं हैं आज के date में lead करने के लिए. तो अगर आप देखोगे आज के डेट में टोटल यूएस डीएमएफ क्या होता है डीएमएफ जैसे कि आपका क्रोसिन का एनडीए होता है पैरासिटामोल का डीएमएफ होता है तो खाली जो एपीआई प्लेयर है उसको अपना डीएमएफ फाइल करना पड़ता है यूएस के साथ कि भैया इस प्रोसेस से मैं ये अपना एपीआई बनाता हूँ तो आज के डेट में ऑलमोस्ट 46% ऑफ द टोटल डीएमएफ दैट आर फाइल्ड विद द यूएस कम फ्रॉम इंडिया चाइना वुड बी नॉट इवन लाइक 12% अगर आप देखोगे In terms of facilities, जो आज के डेट में यूएस एफडीए में अप्रूव फैसिलिटीज हैं जो फी पेइंग फैसिलिटीज हैं ऑलमोस्ट द हाईएस्ट नंबर ऑफ फैसिलिटीज आर देयर इन इंडिया सो द इनेबलर्स आर देयर वी जस्ट नीड टू गेट आवर एक्ट टुगेदर एंड आई थिंक व्हिच विल फॉल इन प्लेस ओवर द नेक्स्ट 3-5 years यू नो एज थिंग्स प्ले आउट सो अभिषेक वेरी स्टूपिड क्वेश्चन बिकॉज वी हैव सीन द ड्रीम रन इन सम ऑफ द एपीआई कंपनीज इन द लास्ट एट लीस्ट 2-3 years बाय एनी स्टैटिस्टिकल यू नो जंक्शन You don't think that you know we are at the top of the cycle? You know what happened with say pharma, US pharma generics in 2015-16? We are far from there, Virender. I think structurally the industry is poised for growth for the next 5-10 years. You might have some hiccups in terms of margins and stuff, you know, in a couple of years there and there. But structurally, if you take a 5-10 year view, I think this has a tremendous headroom to grow. But Abhishek, ye log yaar, it was considered to be a commodity, you know, play, right? APIs 2-2.5-3 years back. Well, 10% se some of these guys have jumped to 25-30. DVs is jumping to 35-40% margins, right? But margins is not a game now, right? Yeah. See, the point is the entire value chain, whether you're an API player, you're a formulation player. I think API will now start getting its fair share in the chain. ठीक है तो देखो जो 4 बिलियन डॉलर जो 4 बिलियन दैट इंक्रीजेस सो दैट द मार्केट एक्सप्लोड्स एवरीथिंग इज गुड सो व्हेन द अपॉर्चुनिटी ग्रोस पर से एंड इट्स नॉट दैट कि आप चूर्ण बेच रहे हो यहां पे ना यू नीड टू हैव अ एफडीए अप्रूव फैसिलिटी सीएनजीपी स्टैंडर्ड्स आर एक्सट्रीमली अग्रेसिव बोथ ऑन द एपीआई साइड एंड द फॉर्मुलेशन साइड आई यू नो यू विल हैव दोस साइकल्स ऑफ अप एंड डाउन व्हेन अ प्रोडक्ट बिकम्स extremely lucrative you will have more players trying to manufacture and get in so those cycles will individually play out you know but from a pure opportunity perspective I think the sector has tremendous scope to grow matlab I am totally with you my friend I also believe the same you know ab individual companies mein kiska one product ke chalte margin xyz ho gaya that is individual vagaries as a basket agar aap ek basket bana rahe ho yahan pe With a 10-year view, I think you have money to be made. Got it. On the CRAM side, Virender, like I'll quickly take you to the advantages, and it's very well known. You know, a simple data point: a fully loaded, well-talented scientist in India, annual cost is almost like $88,000, versus one a in-house company ka almost $350,000 fee per year. USA में $250,000 है, China में $132,000. So Indians are competitive, and I think if you're a quality player like a possibly you know the two big names on the CRAM side are a Syngene or a Divi's, companies which have been there in this business for 25 years, 20 years, they have built these relationships. The trust has grown between the companies. ये सब चीज़ it is very difficult to take it off. Overnight, so
in this business, when you choose your partner of choice and those relationships develop over decades, these are very sticky and profitable partners to develop. So this segment also has a lot of scope, but this is a long gestation business. These businesses cannot be built overnight. Asian players, as you can see, among the global players are doing the best. So Indian players, Dishman, DVC, Inka growth is almost higher than the average of a US European out there. Yeah. One of our dear friends, Sajid, keeps on talking about Wuxi. Look at the expansion in Wuxi in the last line what you mentioned, okay? And Samsung Biologics. So, Virendra, if you just look at cumulative capex done by these API companies, you know, they've done almost 12,000 crores in the last 5 years. And more than 70% of that capex is done in the last 3 years. Yeah. So, when the asset turn of these API players and CRAS players plays out, you know, there's a tremendous revenue to play out or incremental margins will flow through. So, you have told that overnight, you can't see how much capex is done already. गाड़ी मेहनत की हुई है अब तो मक्खन निकालने का टाइम आया. दिस इज अ वेरी सिंपल स्लाइड. अगर ये पूरी कंपनीज देख लोगे आप, ये जो बंच है ऑफ लार्ज कैप्स, क्रैम्स एंड एपीआई कंपनीज, डीवीज एंड सिंजीन अकाउंट फॉर ऑलमोस्ट लाइक 67% ऑफ द वैल्यूएशन ऑफ द सेक्टर. तो इसमें क्या है कि आप द लॉन्गर यू आर देयर इन द बिजनेस, द मोर स्टेडी योर बिजनेस बिकम्स, द मार्केट विल ओवर इयर्स गेट मोर कंफर्टेबल विद द बिजनेस मॉडल. तो आज की डेट में अगर 100% 100 ईवी है पूरे स्पेस का, तो डीवी और सिंजीन विल बी लाइक 2/3 और ऑफ द एंड 3/4 अगर आप लॉरस को भी अंदर ले लो. अदर्स में इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ यूएस एंड डोमेस्टिक. जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं कुछ कुछ वो हमने अदर्स में डाला हुआ है, उसमें ब्रांडेड जेनरिक्स चलता है. तो वो सारे डायनामिक्स चलेंगे जो कि इंडियन बिजनेस में चल रहे हैं. मतलब ब्रांडेड जेनरिक पे सीक्वेंट हुआ, राइट? हां, सीक्वेंट इसमें आ जाएगा. सीक्वेंट तो एनिमल हेल्थ हुआ, मैं तो बोल रहा हूँ कि अदर्स में आ जाएगा, राइट? अदर्स में आएगा. फॉर एग्जाम्पल, सन का बिजनेस इन साउथ अफ्रीका, सन का बिजनेस इन रशिया, सिप्ला का बिजनेस इन रशिया, ब्राजील. So emerging markets where a branded generic is out there. Got it. Or is others mein Sun ka business in European Union or in Australia or in Canada, wo bhi others mein aayega. Got it. So ye jo regulated markets hain like the European Union or the Canada, yahan ka business model is very much identical to the US model. Generic model. Got it. Or जो इमर्जिंग मार्केट्स है, मार्केट्स लाइक रशिया और ब्राजील, इनका मॉडल इज वेरी मच लाइक इंडिया मॉडल, जो कि ब्रांडेड जेनरिक मॉडल. इसमें एक और वेगरी आ जाती है इमर्जिंग मार्केट में, वो करेंसी रिस्क. इन द सेंस कि आप इंडिया में बना के बेच रहे हो तो वहां ही करेंसी को डिप्रिशिएट करते, तो आप वही डाल. अदरवाइज दे आर प्रीटी मच द आइडेंटिकल स्टफ. सो दैट इज इन सम, यू नो, दिस इज प्रीटी मच माय लास्ट स्लाइड ऑफ हियर. वी विल टॉक अबाउट दिस मे बी अ बिट मोर बैड, बट of course, you know, I think two other spaces, which is hospitals and diagnostics, which we do it another time. Go with you sometimes later. Of course. You know, but I think it was an extensive and very very simplified conversation with you. You know, thank you, Abhishek. Thanks. I want to just ask you now, out of all those things, what I could relate from you is that, okay, again, this is not, you know, any stock recommendation or anything. I think from what I could understand, you said that there is a discrepancy in terms how the market is valuing Sun Pharma, right? And there are huge opportunities which are still available in the API space. Now we have to find that whether that companies into API CRAMS or, you know, formulations, you know, how they are moving into the cycle of that entire CRAMS space. Well, then I will refrain from mentioning. I use Sun as an example. I just bolo ki stages mein. What I mean to say is that individual components of every company need to be looked into in detail. Of course. A large part of many of these conglomerates' valuation can be explained by just the India business. Yes. And their expansion or their efforts in some of these exports market suppresses their near-term earnings. So, wo kis cycle mein kahan baithe hue aur kahan pe spend kar rahe hain, aapka kya belief hai whether they will succeed in that space or not, is
the reason why you should buy or sell the stock. So today, if somebody thinks ki Sun will be able to transition into a specialty pharma company, agar wo transition ho gaya to bada paisa banega, to aapko khareedna chahiye. अगर आपको लगता है वो ट्रांजिशन नहीं होगा और सन वो करता रहेगा कोशिश तो पेनफुल है तो आपको नहीं खरीदना चाहिए. That is the way you should look at it. You will put your money more into say you know the large caps like Sun, Lupin or Cadila or all these guys, or you will get into still into APIs where we are seeing huge momentum as you also mentioned in your you know data points in terms of capex. So Virender, I look at across the board. मैं large cap में भी opportunity identify करूँगा कहाँ पे market. शायद मैं सोच रहा हूँ कि I'm not saying मैं सोच रहा हूँ कि Sun will transform तो मैं Sun खरीदूँगा. अगर मैं सोच रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ तो मैं नहीं खरीदूँगा. I will be very very stock specific. हर company में जाओ. ऐसा कोई भी मुझे नहीं लगता कि component खराब है धंधे का. ऐसा नहीं है. It's a किस cycle में किस point में वो company बैठी हुई है वो identify करो और investor space. So last question from my side, any risk you see that out of the entire you know prognosis what you have done of the pharma sector right now in front of us, do you think that jitna apne ko 2016-17 mein laga tha because of US FDA issues or the huge capex, you know, money spent here left right and center, we are far away from it as you have explained in lot of data points, right? So for me, compliance by far remains the biggest risk, Virender, in this space. अगर ये कंप्लायंस ऐसा रिस्क है जो कि यू आर एज गुड एज योर लास्ट इंस्पेक्शन, ओके, दैट कैन डिरेल योर स्टोरी फॉर 2-3 इयर्स एंड विच कैन बी क्वाइट पेनफुल व्हेन यू आर होल्डिंग दैट पर्टिकुलर कंपनी. फॉर एग्जांपल, इफ यू बॉट इपका जब वो एफडीए का इश्यूज हुआ था, वो 2 साल कितना पेनफुल रहा था, राइट? बट फिर इवेंचुअली वो लोग उससे बाहर निकल के आए तो एक मैसिव वैल्यू क्रिएशन हुआ वापस वहां से. तो बाय फॉर to avoid those risks, I tend to build a portfolio in pharma. That's much better. तो क्या है कि एक कंपनी में ये रिस्क आता है तो आप 2-3 साल का अंडर परफॉर्मेंस किसी और कंपनी में बना पाते. So I will not just own one stock, pharma stock. I will own a basket. But that to me, the biggest risk here is the compliance risk, my friend. That is something that I have no handle to get a complete handle on. And the only way I can diversify is through holding more stocks. But you see that there is a huge up move still left in the healthcare sector, pharma sector, you know, forget about individual stocks. Yaar, matlab, structural growth story, which is there for the next 2-3-5 years, right? Structural growth story for the next 10-20 years, oh, which will have some of the cycles in between. Lovely. You know, honestly, you know, I may think that there's a lot to digest, you know, agar aap pehli baar ye pharma healthcare sector ke baare mein sun rahe hain, I will request everyone to take pen, paper, write down, you know, a lot of data points what Abhishek, you know, has shared with us. I think it's something which is priceless. You know, we should thank Abhishek again and again. Learn a lot. Bar bar isko dekhiye, bar bar note down kijiye points. If there is any query, please tweet us, write to us, whichever way we can help, we'll get back to you. But Abhishek, thank you very, very, very much, you know, for taking time out, helping us explain such a complex topic in such a simple, simple language. I will make sure that my mommy watches and I ask her feedback from her. Thank you. Namaste, Virender. Thank you so much. Thank you, Abhishek. Thank you very, very much.